સાહેબ, હવે આપણે 2 મિનિટમાં શરૂ કરીએ ને. પટેલ સાહેબ, પટેલ સાહેબ, સંભળાય છે? તમારો વાત સંભળાય છે. તો આપણે હવે શરૂ તમે શરૂ કરો. એક મિનિટ માં હું શરૂ કરું હવે. હા હા, નમસ્તે. ઇટ ઇઝ અવર ગ્રેટ પ્લેઝર ટુ વેલકમ યુ ઇન નેશનલ વેબિનાર ઓન ન્યુ એજ્યુકેશન પોલિસી સોશિયલ ડાયમેન્શન ઓર્ગેનાઇઝ બાય ડિપાર્ટમેન્ટ ઓફ સોશિયોલોજી સ્કૂલ ઓફ સોશિયલ સાયન્સીસ ગુજરાત યુનિવર્સિટી. ધ પ્રેઝન્સ ઓફ અવર એસ્ટીમ ગેસ્ટ ઓનરરી વાઇસ ચાન્સેલર શ્રી હિમાંશુભાઈ પંડ્યા, પ્રો વાઇસ ચાન્સેલર, અવર ડિરેક્ટર ડોક્ટર રાજસીબેન એન્ડ ઓલ ધ પાર્ટિસિપન્ટ અવર વેબિનાર વિથ અવર યુનિવર્સિટી સોંગ પ્લીઝ.
Vandan Abhinandan to our university, which is largest and oldest first rank state university established in 1949. Our School of Social Sciences and Department of Sociology established in 1954. We offer PG, MPhil and PhD in sociology. Just now, we are 4 faculty, teaching, research and extension are our main goal. Friends, it's our great pleasure that with a 4 days, we got tremendous response about this seminar. From Kanyakumari to Kashmir and Assam to Ahmedabad, all participants are requested to join Facebook and our website, Gujarat University website, and YouTube also. If we talk about the seminar theme, in 21st century, education has 4 main dimensions. First is knowledge, means what we know and understand. Second is skill, how we use and what we know. Third in the world. And fourth is meta-learning, means how we reflect and adapt. These 4 dimensions are related not only to education but society also. Education and society are always interrelated and interdependent because both mutually influence each other. Social scientists are always ready to study human society, human capital, and human values, etc. Our new education policy 2020 is lighter for the pursuit of knowledge, means gnan, wisdom, means pragna, truth, satya. These are the highest human values in India from ancient times. In sociology, education is the most powerful institution. If we observe social dimension of education policy, it provides us global stage in terms of economic growth, social justice, equality, scientific advancement, national integration, and cultural preservation, which show the direct relation to society. Really, we found and we feel proud that National Education Policy 2020 is the first education policy to address the various growing developmental improvement of our country. Social dimensions are also closely related to a new educational policy. This policy is key to the development of society's livelihood, respect, dignity, and autonomy related to the people of education. And it will provide upward mobility of inclusive group and new young generation of our country. So it is not only social, but it is a social capital of our country, and it is more important for us. There are some important focus areas in our new education policy, which cover professional education, adult education, promotion of Indian language, art and culture with the help of technology, and development of our Indian traditional values will reach global achievement.
Really, this policy is very important for plan change in society. New research, new brain work, new skill and attitude and values that will help to create a new capable young generation. This new education policy 2020 is aimed to bringing transformational change in the education system with a global perspective. It is more equitable, more inclusive, more holistic, more flexible, and more multidisciplinary. And these dimensions are a source of empowerment. Our new education policy highlights the efficient resources and effective governance for education. It emphasizes quality education at all levels. This type of new learning opportunity and the environment will lead to Indian society for a global personality. Dear friend, from our constitution to education policy 2020 emphasize to accept very appropriate social dimension like equality, equity, gender justice, social and economic development, and to maintain cultural and ancient value. Development of inclusive, etc. With this hope, we wish that in near future, our country will restore its role as a Vishwa Guru. With this background of our seminar theme, now I request our universities, all the delegates, because our university is very vibrant on holiday also. And today we have other webinar, important meeting of Vice Chancellor and Pro Vice Chancellor. But our director, Razi ma'am, and speaker is here. I request our head of the department, Dr. J.C. Patel sir, for brief introduction of our esteemed guest and speaker, Dr. J.C. Patel sir. Respected Vice Chancellor of the Gujarat University, Pro Vice Chancellor of the Gujarat University, respected Director, School of Social Sciences, and our guest, Dr. Sunil Goyal and Chauhan sir. First, I would like to introduce our Director, Professor Rasi Clark. Rasi Clark is a Director of School of Social Science. She always helps all the faculties to do all the academic activities. Rasi ma'am, she is good academician, good speaker, and well disciplined, and very popular among the students. So I welcome Professor Rasi Clark. Our speaker, Dr. Sunil Goyal sir, he is an eminent social scientist and researcher, Government College Anjad, District Badwani, Madhya Pradesh, from Devi Ahalya University. He has completed 4 minor research projects and 6 major research projects. Basically, his work on Panchayati Raj, education and women. He organized national seminar as well as international seminar, workshop, etc. He published many books. He published 35 books in national level, international level, and more than published 150 articles.
He is also PhD guide. Under his guidance, many students has completed PhDs. He won many awards and medals. और कई organizations में ये member भी हैं. तो ऐसे हमारे जो प्रोफेसर सुनील गोयल साहब को वेलकम करते हैं इस सेमिनार में. वेलकम सर. दूसरे हमारे जो स्पीकर हैं गिरिराज सिंह चौहान, जो मोहनलाल सुखड़िया यूनिवर्सिटी उदयपुर से हैं, वो डिपार्टमेंट ऑफ पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन से हैं, राजस्थान एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस में वो काम कर चुके हैं. उन्होंने पब्लिक पॉलिसी और पॉलिसी रिफॉर्म्स में अच्छा काम किया है. वो नेशनल इंटरनेशनल सेमिनार में भाग ले चुके हैं और उस उन्होंने दो किताबें पब्लिश की हैं. और राजस्थान जो पत्रिका है, राजस्थान पत्रिका, जिसमें कॉलमिस्ट है और करेंटली ये वहाँ डायरेक्टर सेंटर फॉर कैपेसिटी बिल्डिंग मोहनलाल सुखड़िया यूनिवर्सिटी में है, तो उसको भी हम वेलकम करते हैं सर. वेलकम सर. तो नाउ वी वुड लाइक टू इनवाइट प्रोफेसर सुनील गोयल सर फॉर दी एड्रेस अबाउट सर. सुनील गोयल सर शुरू करें. इसके पहले हम इनवाइट करते हैं हमारे डायरेक्टर मैडम को, क्योंकि उनको मीटिंग भी है. सो वी इनवाइट अवर डायरेक्टर राज सिकला. सर ने बताया कि सी इज अ अमेजिंग पर्सन. सी ऑलवेज रेडी टू सपोर्ट एकेडमिक एक्टिविटीज एज एन एकेडमिशियन. सी इज अ गोल्ड मेडलिस्ट ऑल्सो. सी इज वेरी एफिशिएंट एंड कमिटेड डायरेक्टर and academician. We request our director ma'am for few words in this webinar. Dr. Raj Sibai. Thank you very much, Chandrika Ben. Am I audible, madam? Yeah. Thank you so much, Dr. J.C. Patel and Dr. Chandrika Ben Rawal for a very kind introduction and inviting me over to your national webinar today being organized under the auspices of Department of Sociology, School of Social Sciences, Gujarat University. I'm extremely happy to be with all the dignitaries, the esteemed speakers, Professor Sunil, Captain Dr. Sunil Goel and Professor Chauhan, one an eminent sociologist and another one an eminent public policy expert. As speakers to this webinars, I am sure Madam Convener Chandrika Ben and Dr. J.C. Patel that we are today going to have wonderful knowledge and information about how the new educational policy, new national education policy 2020, how it is going to be impactful in terms of dealing with all the social problems or all the social aspects of our vast, wonderful Indian society. One wonders, I'm sure the speakers will elaborate more in terms of the nuances of the education policy itself, as well as how it relates to Indian society. One wonders what role education plays in terms of evolution of a nation. As I see is, today we see people are warming up to the idea of education as an instrument in the all-rounded development of a person, not only just in terms of earning of degrees, not only in terms of monetary success, but it is now broadly accepted that learning plays a very key role in shaping personalities of each and every individual. People make a nation. We get to know the world around us through education. Education helps us to build opinions, develop a perspective of looking at life itself. So it forms the groundwork of any society. And it is one of the most important elements of addressing all the social problems. So a social problem may be an issue or a factor within the society that affects the real world. For example, we talk about gender inequality, even poverty, child abuse, unemployment, all kinds of discrimination that we face in the society.
So there are so many social issues prevailing in our society. As a child, we make sense of the world in terms of what is right and what is wrong, what is good and what is bad. As we grow up, we tend to understand the world as a more complex ways. School is obviously the foremost source of knowledge from the early stage. We are exposed to different cultures. We are exposed to so many social traditions. We also gain, as we grow, communication skills, as we interact with different kinds of people. We are introduced to several possibilities, opportunities, and interactive activities. What we learn in our schools will largely determine the kind of person that we will become in future. Not only does the education assist in molding our character, but it makes us aware about the social evils, creates a desire for change by expanding our vision and our outlook to see the world. Education helps us to understand what society is and what our responsibilities in the society are. It provides us the knowledge to analyze our social structure and adopt appropriate and adequate social reforms. Now, talking about our new national education policy, we all know that after a very long period of 34 years, we are having a total change in the policy, which is, as our beloved and esteemed Prime Minister Shri Narendra Bhai Modi has said, that this will be one transformation that will change the entire outlook of the upcoming generation of this great nation. The five pillars, the five values that this new education policy has espoused, this contains: first, access, pravesh ki sugamta, equity, nyay susangatta, quality, gunavatta, affordability, education which we can afford, which everybody can afford, universalization of education, and accountability, jawabdari se kaam karne ki sajjata. Now it is very clear that this policy is bringing in totally transformative, radical. It aims at bringing totally transformative and radical changes in the system of education as we are used to so far. There will be a major change in the way the students are being taught. There will be more emphasis on multidisciplinarity. We will no longer be talking about single discipline, single stream. We will be talking about institutions which will have a multidisciplinary focus. The idea of this policy is to make India a vibrant knowledge hub with student-centric approach. And as a school student, this policy aims to make education less stressful. It has wonderful ideas like creation of gender inclusion fund. Chandrika Ben talked a lot about in the sense of making us more equipped with the use of our ancient knowledge, our ancient traditions, which somehow in the process of this creation of education policy and education system, we missed out for a very long time. So with these words, I wish on behalf of my university, my School of Social Sciences, my best wishes to this webinar. My congratulations on behalf of all the dignitaries. To all the dignitaries, I am very thankful. To the organizers, I congratulate for coming up with a novel idea and very important idea. All the departmental colleagues, Professor Jani, Professor Sangeeta Ben, all the national scholars, national academicians, and our Gujarat University social science students, I congratulate you all and wish you all the best for this webinar. Thank you so much. Thank you, Rasiben, for your motivational speech. Now I request
Professor Dr. Sunil Goyal ji for our discussion and speech. Please, Sunil Goyal ji. Thank you so Sunil much, ma'am. Goyal ji. Yes, am I audible, ma'am? Yeah. Hello. थैंक यू सो मच कोऑर्डिनेटर मैम प्रोफेसर चंद्रिका रावल. ऑन द आउटसेट आई मस्ट कॉन्ग्रेचुलेट द यूनिवर्सिटी. आई मस्ट प्लेस ऑन रिकॉर्ड माय ग्रेटिट्यूड टू द होल टीम ऑफ दिस वेबिनार ऑफ गुजरात यूनिवर्सिटी. The Vice Chancellor, Professor Pandya Ji, the Pro Vice Chancellor, Professor Bhavsar Sahab, the Director Madam Dr. Rashi, Professor J.C. Patel, the Webinar Director, and Professor and Head of Sociology Department, Gujarat University, Professor Chandrika Rawal Ma'am, who is the coordinator, and today's anchor, who is directing the whole webinar of today's. And I feel blessed, I feel honored to be on this prestigious platform, ma'am. And पेज के कुछ शब्दों से, इन पंक्तियों से मैं आज के इस अपने उद्बोधन की शुरुआत करना चाहूंगा कि वो लोग खुशकिस्मत थे जो पढ़ाई को काम समझते थे. वो लोग खुशकिस्मत थे जो पढ़ाई को काम समझते थे या काम से आशिकी रखते थे. हम जीते जी नाकाम रहे, ना पढ़ाई की ना काम किया. काम पढ़ाई में आड़े आता रहा और पढ़ाई से काम उलझता रहा. फिर आखिर तंग आकर हमने दोनों को अधूरा छोड़ दिया. मित्रों, परम आदरणीय देवी और सज्जनों, फेज साहब की यह शायरी, यह पंक्तियां आजादी के 70 सालों बाद भी हमारे देश में बहुत ही अनुकूल है. आज भी जैसा कि डायरेक्टर मैम ने भी अभी जिक्र किया था कि आज भी वीकर सेक्शन ऑफ द सोसाइटी, अनप्रिविलेज्ड सेक्शन ऑफ द सोसाइटी, ये आज भी जूझ रहा है काम से, ये आज भी जूझ रहा है पढ़ाई से. सर्वप्रथम मैं अपनी शुरुआत करना चाहूंगा सोशल डायमेंशंस ऑफ न्यू नेशनल एजुकेशन पॉलिसी से. ये जो सोशल डायमेंशंस, ये जो सामाजिक आयाम इस न्यू एजुकेशन पॉलिसी में आए हैं, ये कहां से आए हैं, आइए सबसे पहले उस पर एक नजर हम डाल लेते हैं. मैं अपनी स्क्रीन शेयर कर रहा हूं. आई होप द स्क्रीन इज विजिबल नाउ. दिस स्क्रीन इज विजिबल सर, मैम. जी सर, यस सर, बिल्कुल. यस प्लीज, लेट मी स्टार्ट विथ. आई एम डॉक्टर सुनील गोयल, प्रोफेसर एंड हेड डीन डिपार्टमेंट ऑफ सोशियोलॉजी, वर्किंग विथ अ गवर्नमेंट कॉलेज ऑफ देवी अहिल्या यूनिवर्सिटी इंदौर. एज यू ऑल नो, द टुडेज टॉपिक इज सोशल डायमेंशंस विद इन अ क्वालिटी ओरिएंटेड एजुकेशन सिस्टम. हम क्वालिटी की बात कर रहे हैं, वी आर टॉकिंग अबाउट द क्वालिटी. व्हाट आर द सोशल डायमेंशंस विद इन दिस क्वालिटी ओरिएंटेड एजुकेशन सिस्टम और विद इन दिस क्वालिटी ओरिएंटेड एजुकेशन फ्रेमवर्क. सबसे पहले आई वुड लाइक टू इंट्रोड्यूस यू अबाउट द यूरोपियन सोसाइटी, हाउ दिस कंसेप्ट ऑफ सोशल डायमेंशन केम इन टू एग्जिस्टेंस. ऐसा नहीं है कि सोशल डायमेंशन की आज हम बात कर रहे हैं. सोशल डायमेंशंस की हमने पहली शिक्षा नीति में भी, पहली राष्ट्रीय शिक्षा नीति में भी बात की थी.
तो आइए एक नजर जो है हम ये डाल लेते हैं. द यूरोपियन हायर एजुकेशन सिस्टम्स हैव एक्सपीरियंस्ड टू मेजर ट्रांसफॉर्मेशंस इन द पास्ट डिकेड्स. फर्स्ट वन, ट्रेडिशनली इलाइट सिस्टम्स हैव बिकम द मास एजुकेशन सिस्टम एज अ रिजल्ट ऑफ द रैपिड इंक्रीज इन द प्रपोर्शन ऑफ ईच एज ग्रुप एंटरिंग हायर एजुकेशन. एंड द सेकेंड वन, द बोलोनिया process has led to the harmonization of degrees and quality assurance approaches within the European higher education space. These are the two main factors. These are the two main factors which came from this Bologna summit, which held in the country Italy. Bologna is supposed to be a very big city in Italy. Even though the social dimension was not specifically mentioned in 1999 Bologna Declaration, it was explicitly underlined in the 2001 Prague Communique as an important area deserving further attention. And you all know the 2007 London Communique defines these social dimensions as I'm reproducing the words which is being defined in the 2007 London Communique. Higher education should play a strong role in fostering social cohesion. They are talking about social cohesion, reducing inequalities, and raising the level of knowledge, skill, and competence in the society. Very important thing which is being said in this London Communique. Looking at the social dimensions in higher education, requires focusing on the needs and trajectories of at least four equity target groups: individuals from the lower income group, women, second one is women, third one is groups within the minority status linked to their ethnic, linguistic, religious, culture, and residential characteristics, and the four, and the last but not the least, people with disability. They have identified these four groups to focus upon in as far as this quality-oriented education system is concerned. They are talking about inclusive access and success. And it is being said that inclusive access and success are essential for achieving social justice and ensuring the realization of the full potential of all young people. This is very important. And while acknowledging fully the impact of disparities in primary and secondary education, which shape the size and characteristics of the poor people, students at the tertiary level, and there is no doubt about improvements in equity in higher education will be going to offer meaningful and sustainable development potential. I am reproducing one famous statement of Plato also in this connection. He said एक ऐसा statement है जो कि आज भी which is very very much आज भी जिसको हम हिंदी में बोले आज भी बहुत ज्यादा प्रासंगिक. If a state is to avoid civil disintegration, extreme poverty and wealth must not be allowed to rise in any section of the citizen body because both lead to disasters. Very important, which is being said early by famous Plato. Or IA. Now, the question before us is why this new national education policy 2020 is in discussion. आखिर ये नई शिक्षा नीति 2020 की चर्चा में क्यों है? आप सब जानते हैं अभी 34 वर्ष पूर्व हमारी 1986 की राष्ट्रीय शिक्षा नीति को यह नई शिक्षा नीति जो है रिप्लेस कर रही है. लेट अस टॉक अबाउट द पिलर्स ऑफ न्यू नेशनल एजुकेशन पॉलिसी. कौन कौन से पिलर्स, व्हाट आर द फाउंडेशन स्टोन ऑन विच this new education policy
2020 इज बेस्ड। सर्वप्रथम हम बात करेंगे शिक्षा तक सबकी आसान पहुंच। बहुत इंपॉर्टेंट बातें जो है ये नई शिक्षा नीति कर रही है। इजी एक्सेस टू एजुकेशन बात कर रहे थे हम, एक्सेस। अभी डायरेक्टर मैडम ने भी ये पांचों पिलर्स का उल्लेख किया है। दीज पिलर्स आर द सोशल पिलर्स बिहाइंड दिस न्यू एजुकेशन पॉलिसी 2020। एक्सेस, इजी एक्सेस टू एजुकेशन, शिक्षा तक सबकी आसान पहुंच, समता, पैरिटी की बात करते हैं, इक्विटी की हम बात करते हैं, नंबर थर्ड गुणवत्ता की बात कर रही है, क्वालिटी की बात कर रही है, चौथी बात जो बहुत इंपॉर्टेंट है अफोर्डेबिलिटी यानी कि वहनीयता। इट मस्ट बी अफोर्डेबल टू ईच एंड एवरी सिटीजन ऑफ द कंट्री। और पांचवी बहुत इंपॉर्टेंट बात ये कर रही है जवाबदेही, अकाउंटेबिलिटी ऑफ ऑल द स्टेक होल्डर्स इन्वॉल्व इन दिस न्यू नेशनल एजुकेशन पॉलिसी 2020। तो ये जो हम बात करने वाले हैं आज नई शिक्षा नीति की, ये नई शिक्षा नीति के संबंध में हम जो बात करेंगे ये पांचों पिलर्स के आधार पर ही बात करेंगे, एक्सेस, इक्विटी, क्वालिटी, अफोर्डेबिलिटी एंड अकाउंटेबिलिटी। लेट अस स्टार्ट, लेट अस फोकस ऑन दिस न्यू एजुकेशन पॉलिसी। What are the objectives behind this new education policy? क्या क्या objectives हैं इसके? क्यों नई education policy आखिर क्यों? क्या उद्देश्य है इसके? बहुत important उद्देश्यों को लेकर आई है। मैं विशेषतया हिंदी में इसलिए बना के लेके आया हूँ कि many of the students, many of the research scholars from Madhya Pradesh, Rajasthan, Hindi speaking area are also connected with this webinar. I hope my words will be more audible and my words will be more acceptable to these Hindi speaking area also. School और college की शिक्षा को अधिक समग्र और लचीला, बहुत important word इसमें use किए हुए हैं लचीला। हम ये बात करेंगे लचीलेपन से हमारा तात्पर्य क्या है, flexibility से हमारा तात्पर्य क्या है, समग्र से तात्पर्य क्या है, ये हम बहुत इंपॉर्टेंट बात ये नई शिक्षा नीति कह के आई है। क्यों? क्योंकि फ्लेक्सिबिलिटी की बात ग्लोबल लेवल पे हो रही है, समग्रता की बात ग्लोबल लेवल पे हो रही है, और लंदन कम्युनिक जो है इस बात का जिक्र कर रहा है लगातार। और एक और चीज मैं कहना चाहूंगा कि SDGs की जब हम बात करते हैं, सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स की जब हम बात करते हैं, जो कि 2030 का हमारा एक बहुत बड़ा चैलेंज है हमारे लिए, उसको अचीव करना है हमें, तो हमें समग्रता की बात करनी पड़ेगी, हमें लचीलेपन की बात करनी पड़ेगी। तो भारत को हमें जो है उसके लिए सबसे आवश्यक है कि भारत को एक ज्ञान आधारित जीवंत समाज, बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड्स इसमें यूज किए, ज्ञान आधारित जीवंत समाज और वैश्विक महाशक्ति में बदलकर प्रत्येक छात्र में निहित अद्वितीय क्षमता को सामने लाना, एक बहुत बड़ा ऑब्जेक्टिव लेके चल रहा है। जैसा डायरेक्टर मैम ने भी जिक्र भी किया था, हमारे आवर बिलव्ड एंड ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर, बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड्स इसमें यूज कर रहे हैं, गवर्नमेंट बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड्स इसमें यूज कर रही है कि भारत को एक ज्ञान आधारित जीवंत लाइव सोसाइटी बनाना, जीवंत सोसाइटी, वाइब्रेंट सोसाइटी। भी मैडम जिक्र कर रही थी गुजरात यूनिवर्सिटी इज वेरी वाइब्रेंट, हमें ऐसी ही वाइब्रेंट सोसाइटी की आवश्यकता है विच इज बेस्ड ऑन द नॉलेज, ताकि हम जो है वैश्विक महाशक्ति बन सके, ग्लोबल पावर बन सके, वर्ल्ड पावर बन सके। और वर्ल्ड पावर कैसे बनना है हमें, हमें वर्ल्ड पावर हम बन सकते हैं जब हम अपने छात्रों में निहित अद्वितीय क्षमता को उभारेंगे, जो उनमें अद्वितीय क्षमता है, जो उनकी कैपेसिटी है, अविश्वसनीय जो उनमें अंदर जो क्षमता है, उस क्षमता को हमें बाहर निकाल कर लेकर आना पड़ेगा, तभी हम अपने देश को, अपने समाज को जीवंत बना सकते हैं और देश को वैश्विक महाशक्ति की ओर लेकर जा सकते हैं। प्रश्न कई सारे प्रश्न, जब न्यू एजुकेशन पॉलिसी आई थी तो कई सारे प्रश्न, व्हाई चेंज इज नीडेड,
परिवर्तन की आवश्यकता आखिर क्यों पड़ गई, क्या कारण थे, 34 साल बाद क्या क्या ऐसी क्या बात हो गई कि परिवर्तन की आवश्यकता पड़ी। जीवंत समाज, वैश्विक महाशक्ति की हम बात कर रहे हैं, वैश्विक परिदृश्य में आज की आवश्यकता है ज्ञान आधारित अर्थव्यवस्था की आवश्यकता की, सबसे बड़ी आवश्यकता आज की है। नॉलेज बेस्ड इकोनॉमी, उसकी आवश्यकताओं की पूर्ति करना है, उसकी नीड हमें सेटिस्फाई करना है, और इस आवश्यकताओं की पूर्ति करने के लिए मौजूदा शिक्षा प्रणाली में, मौजूदा द एग्जिस्टिंग एजुकेशन पॉलिसी नीड्स अ चेंज, इसमें परिवर्तन की जो है हमें आवश्यकता महसूस हुई। शिक्षा को, शिक्षा की गुणवत्ता को हमें बढ़ाना था, नवाचार, इनोवेशन, नवाचार करना है और अनुसंधान को बढ़ावा देना है। मैं अभी जो है यूनिवर्सिटी के ही प्रेजेंटेशन देख रहा था, रिसर्च, देयर फोकस इज ऑन रिसर्च, अनुसंधान को हमें बढ़ावा देना है, नॉट एट द यूनिवर्सिटी लेवल ओनली। अनुसंधान का तात्पर्य मेरा यहाँ पर है क्या, क्यों, कैसे, कब, कहाँ, किस लिए, ऐसे प्रश्न जब बच्चों के मन में जन्म लेते हैं राइट फ्रॉम द प्री प्राइमरी लेवल ओनली, उनको एंकरेज करना है, उनका समाधान करना है, समाधान साइंटिफिक वैज्ञानिक तरीके से उनका समाधान करना है हमें, इसलिए नवाचार की आवश्यकता है। शिक्षा की गुणवत्ता से तात्पर्य हमारा यही है, नवाचार और अनुसंधान को बढ़ावा देना, और इसके लिए जो है इस नई शिक्षा नीति की तत्काल आवश्यकता थी। भारतीय शिक्षण व्यवस्था की वैश्विक स्तर पर पहुंची, बात हम बार बार कर रहे हैं, ग्लोबल रीच ऑफ इंडियन एजुकेशनल सिस्टम, बार बार बात करते हैं, ग्लोबल रीच कैसे होगी हमारी, वैश्विक स्तर पर हम हमारी शिक्षा व्यवस्था की पहुंच कैसे बनाएंगे, उसके लिए नीति में संशोधन की आवश्यकता थी, नई नीति की आवश्यकता थी, और शिक्षा के वैश्विक मानकों को अपनाने के लिए शिक्षा नीति में परिवर्तन की। वी हैव टू अडॉप्ट द ग्लोबल स्टैंडर्ड्स इन आवर एजुकेशन सिस्टम, ग्लोबल स्टैंडर्ड्स की बात कर रहे हैं हम, सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स की हम यदि बात कर रहे हैं, तो वी हैव टू मेक अवर एजुकेशन सिस्टम एज पर द ग्लोबल स्टैंडर्ड्स। आइए अब एक नजर हम डालते हैं राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020, क्या है इसके सोशल डायमेंशंस, क्या कह रही है राष्ट्रीय शिक्षा नीति, समाज को एक नई दिशा में यह नई राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 किस तरह से कारगर साबित होने वाली है, आइए एक नजर डाल लेते हैं। एक बात तो आप सभी को मालूम है, इसमें सरकार ने यह लक्ष्य रखा है कि 6% ऑफ द GDP विल बी स्पेंड, विल बी इन्वेस्टेड इन द इन मेकिंग द एजुकेशन ग्लोबली कॉम्पिटेटिव। इसको जो है ग्लोबल लेवल पर जो है वैश्विक स्तर पर पहुंचाने के लिए सरकार ने यह प्रॉमिस किया है कि 6% ऑफ द GDP विल बी इन्वेस्टेड इन एजुकेशन। मानव संसाधन विकास मंत्रालय का नाम शिक्षा मंत्रालय, शिक्षा पे जोर है, शिक्षा की ही बात करना चाहते हैं हम, इक्विटी की बात कर रहे हैं हम, एक्सेस की बात कर रहे हैं, एक्सेस टू ऑल, टू ईच एंड एवरी, टू द लास्ट ह्यूमन बीइंग ऑफ द सोसाइटी, टू द लास्ट ह्यूमन बीइंग ऑफ द कंट्री, इसलिए शिक्षा, इसीलिए शिक्षा की बात कर रहे हैं, मिनिस्ट्री ऑफ ह्यूमन रिसोर्सेज डेवलपमेंट का नाम जो है इसीलिए इट हैज बीन चेंज्ड एज एजुकेशन मिनिस्ट्री। हम इस शिक्षा नीति को जो है 5 भागों में जो है इसको मैंने अपने इस मॉड्यूल को बांटा हुआ है, तो 5 भागों में हम अलग अलग तरह से बात करेंगे। सबसे पहले मैं चर्चा करना चाहूंगा प्रारंभिक शिक्षा से संबंधित, इसमें क्या प्रावधान किए हैं, क्योंकि समाज को एक नई दिशा प्रदान करने वाले, जैसा अभी हमने जिक्र किया था अनुसंधान और नवाचार, अनुसंधान और नवाचार की बात हम यूनिवर्सिटीज में जरूर कर रहे हैं, हायर एजुकेशन में जरूर कर रहे हैं, परंतु अनुसंधान और नवाचार में हम सफलता तभी प्राप्त कर पाएंगे व्हेन दिस
इनोवेशन दिस रिसर्च से मेरा तात्पर्य में पुनः इस बात का उल्लेख करना चाहूंगा, जो बच्चों के मन में जो प्राथमिक प्रश्न जब दुनिया को देखता है, वो दुनिया को देखने के लायक जब वो बन जाता है, जब वो चीजों को देखता है, जब भौतिक आविष्कारों को वो देखने लग जाता है, जब समाज को जो है उसकी नजरें देखने लग जाती, तो कई सारे प्रश्न उसके अंदर आ जाते हैं, क्या, क्यों, कैसे, कब, कहां, किस लिए। इन सब प्रश्नों का समाधान वैज्ञानिक तरीके से प्री प्राइमरी लेवल पर ही हो जाए। भाषाई विविधता की हम बात करेंगे, पाठ्यक्रम और मूल्यांकन संबंधी सुधारों की भी मैं इसमें आपसे चर्चा करना चाहूंगा, और साथ ही मैं आपसे इसमें बात करना चाहूंगा कि शिक्षण व्यवस्था में सुधार के क्या क्या प्रावधान किए गए हैं, उच्च शिक्षा से संबंधित क्या क्या प्रावधान है, भारत उच्च शिक्षा आयोग का जो है गठन होने जा रहा है, इसमें हायर एजुकेशन काउंसिल ऑफ इंडिया का, इसमें कमीशन ऑफ इंडिया का इसमें गठन होने जा रहा है। तो आइए सबसे पहली शुरुआत हम कर लेते हैं प्रारंभिक शिक्षा से संबंधित क्या क्या प्रावधान, व्हाट आर द प्रोविजंस रिलेटेड विद एलिमेंट्री एजुकेशन इन दिस न्यू नेशनल एजुकेशन पॉलिसी 2020। बहुत इंपॉर्टेंट बात है इसमें, 3 से 8 वर्ष के बच्चों के लिए शैक्षणिक पाठ्यक्रम को 2 समूहों में विभाजित करते हैं। प्री प्राइमरी एजुकेशन की जब हम बात करते हैं तो इन्होंने राइट फ्रॉम द एज ऑफ 3 इयर्स टू 8 इयर्स 2 समूह 2 ग्रुप्स बना दिए हैं इन्होंने एज फार एज एजुकेशनल सिलेबस इज कंसर्न। तो 2 ग्रुप्स कौन कौन से, पहला ग्रुप इन्होंने बनाया है 3 वर्ष से 6 वर्ष की आयु के बच्चों के लिए, आंगनवाड़ी, बहुत इंपॉर्टेंट टर्म्स यूज कर रहे हैं, आंगनवाड़ी, बाल वाटिका, प्री स्कूल। अब यह बात सुनिश्चित करना चाह रही है सरकार की प्रत्येक 3 वर्ष का प्रत्येक बच्चा, प्रत्येक बालक जो है आंगनवाड़ी में जाए, बाल वाटिका में जाए या प्री स्कूल में जाके अध्ययन करे। 3 से 6 वर्ष के लिए उसके लिए एलोकेशन कर दिया है गवर्नमेंट ने कि ही विल गो एंड स्टडी एट आंगनवाड़ीज, बाल वाटिकास और प्री स्कूल। और ये जो आंगनवाड़ी, बाल वाटिका, प्री स्कूल की बात कर रहे हैं, एजुकेशन इज फ्री, प्रोटेक्टिव एंड क्वालिटेटिव, 3 चीजें बहुत इंपॉर्टेंट। मुफ्त शिक्षा मिलने वाली है यहाँ पे हर एक बच्चे को, सुरक्षित और गुणवत्ता पूर्ण शिक्षा यहाँ पर उपलब्ध कराने का सरकार ने वादा किया है, प्रॉमिस किया है, और इसे इसे जो है गवर्नमेंट ने नाम दिया है प्रारंभिक बाल्यावस्था देखभाल और शिक्षा, अर्ली चाइल्डहुड केयर एंड एजुकेशन। बहुत इंपॉर्टेंट टर्म्स यूज करिए, प्लीज रीड द होल टर्म। केयर की भी बात करें, नॉट ओनली एजुकेशन, यहाँ पे केवल शिक्षा की ही बात नहीं कर रहे, देखभाल की भी बात कर रहे। इसका मतलब 3 से 6 वर्ष के बच्चों की केवल शिक्षा ही उनको प्रदान नहीं कर रही सरकार, आंगनवाड़ी, बाल वाटिका या प्री स्कूल, उनकी देखभाल भी सुनिश्चित करने का सरकार ने यहाँ पर वादा किया है, प्रॉमिस किया है। देयर केयर, केयर ऑफ ऑल द चिल्ड्रन बिटवीन एन एज ग्रुप ऑफ 3 to 6 इयर्स will be taken care at आंगनवाड़ीज, बाल वाटिकाज एंड प्री स्कूल्स। और दूसरा समूह है 6 से 8 वर्ष, 6 से 8 वर्ष के बच्चे जो है प्राइमरी स्कूल में जाएंगे, कक्षा 1 क्लासरूम 1 एंड 2 में शिक्षा उसमें प्रदान की जाएगी। तो ये 2 ग्रुप बहुत इंपॉर्टेंट चेंज हमारे एजुकेशन में आने वाला है, 2 ग्रुप बना दिया, राइट फ्रॉम 3 to 6 इयर्स बाल वाटिका, आंगनवाड़ी बोल दिया, प्री स्कूल बोल दिया, और 6 से 8 वर्ष, 6 वर्ष का बच्चा हो जाएगा तब उसे स्टैंडर्ड 1 में एडमिशन मिलेगा। तो 6 से 8 वर्ष में वो स्टैंडर्ड 1 और स्टैंडर्ड 2 पूरा कर लेगा। और बहुत इंपॉर्टेंट, प्रारंभिक शिक्षा को बहुस्तरीय खेल और गतिविधि आधारित बनाने को कहा, खेल खेल में सिखाने का प्रयास किया जाएगा, गतिविधि, एक्टिविटी ओरिएंटेड टीचिंग एंड लर्निंग की सरकार यहाँ पे बात कर रही है। एक्टिविटी ओरिएंटेड होगी, टीचिंग एंड लर्निंग एक्टिविटी ओरिएंटेड होगी,
वस्तुओं के बोझ से उन्हें जो है मुक्ति मिलेगी यहां पर, वस्तुओं का बोझ लाद कर उन्हें स्कूल नहीं जाना, खेल खेल में ही गतिविधियों के माध्यम से, स्पोर्ट्स के माध्यम से, एक्टिविटीज के माध्यम से, एक्शन ओरिएंटेड एक्टिविटीज के माध्यम से उन्हें सिखाया जाए। और सरकार एक और बात कर रही है, नेशनल मिशन ऑन फाउंडेशनल लिटरेसी एंड न्यूमेरेसी, सरकार इसकी स्थापना कर रही है, बुनियादी साक्षरता और संख्यात्मक ज्ञान पर एक राष्ट्रीय मिशन, इमीडिएटली सरकार इसकी स्थापना में लग गई है और बहुत जल्द हमको रिजल्ट्स आने, इसके प्रारंभ भी हो जाएंगे। एक नेशनल मिशन बना रही है संख्यात्मक ज्ञान पर और साक्षरता पर, बहुत इंपॉर्टेंट चेंज आ गया। पहले नेशनल लिटरेसी मिशन हुआ करता था बस केवल, अब लिटरेसी के अलावा एक और चीज इसमें जोड़ दी है, संख्यात्मक ज्ञान, न्यूमरेसी भी जोड़ दी गई। संख्यात्मक ज्ञान जो है सरकार ये चाह रही है कि हर एक नागरिक को, हर एक बच्चे को, राइट फ्रॉम द क्लास 3 उसे जो है संख्यात्मक ज्ञान हो जाए। एक लक्ष्य बनाया है सरकार ने, बाय द ईयर 2025 प्राथमिक विद्यालयों में कक्षा 3 तक के सभी बच्चों में बुनियादी साक्षरता और संख्यात्मक ज्ञान प्राप्त करने हेतु इस मिशन के माध्यम से क्रियान्वयन इम्प्लीमेंटेशन सरकार शुरू कर देगी। 2025 तक जो है हमारे पास में रिजल्ट्स आने लग जाएंगे इस मिशन की शुरुआत की। तो ये तो मैंने बात की प्राथमिक स्तर पर क्या क्या चेंज आ रहे हैं इसमें, क्या मुख्य बातें जो हमारे समाज को प्रभावित कर रही है। दूसरी बात अब हम करने आ रहे हैं भाषाई विविधता को संरक्षण, प्रोटेक्शन टू लिंग्विस्टिक डाइवर्सिटी। लिंग्विस्टिक डाइवर्सिटी की जब हम बात करते हैं, अनेक भाषाएं, आप जानते हैं कि हर 20 किलोमीटर पर 25 किलोमीटर पर भाषा बदल जाती है, अनेक भाषाएं, तरह तरह की भाषाएं बदल जा रही है। और सरकार ने इस नई शिक्षा नीति में यह सुनिश्चित कर दिया है कि कक्षा 5 तक की शिक्षा मातृभाषा, स्थानीय भाषा या क्षेत्रीय भाषा में ही वहां पर अध्यापन किया जाए। और एक और बात थोड़ी सी आगे बढ़ के सरकार ये बोल रही है कि मातृभाषा को कक्षा 8 और आगे की शिक्षा के लिए भी प्राथमिकता दी जाएगी, प्रायोरिटी दी जाएगी, मातृभाषा में पढ़ाया जाए सबको। आप अग्री करेंगे इस बात से, मैं भी अग्री करता हूं इस बात कि मातृभाषा में जो हमें शिक्षा मिलती है उसका रिटेंशन पावर जो है हमारा ज्यादा होता है, जल्दी सीख जाते हैं, जल्दी ग्रहण कर लेते जो बातें हमको सिखाई जाती है, जो बातें हमको बताई जाती है, जो ज्ञान जो हमारे अंदर इंकल्केट करने का, जो मॉरल वैल्यूज इंकल्केट करने का जो सरकार प्रयास कर रही है, वो हम जल्दी उसे जो है एसिमिलेट कर सकते हैं, उसे आत्मसात कर लेते हैं बहुत जल्दी। एक बात का मैं यहाँ पर विशेष रूप से उल्लेख करना चाहूंगा कि मेरी मातृभाषा, माय मदर टंग इज हिंदी, और मातृभाषा में जो संख्यात्मक ज्ञान की जो सरकार आज बात कर रही है, मातृभाषा में जो मुझे पहाड़े सिखाए गए थे मेरे प्री प्राइमरी और प्राइमरी एजुकेशन में, 2 + 2 = 2, 2 × 4 2 × 3 = 6 मित्रों, आज भी मुझे कंठस्थ याद है पूरे, आज भी। और इंग्लिश के टेबल्स बोलने में थोड़ी कठिनाई, इंग्लिश के टेबल जो है पूरा पढ़ना पड़ता है वापस से, याद नहीं आता आसानी से। परंतु हिंदी के ये जो चीजें हैं, ये कोई रात में सोते समय भी उठा के पूछ रहे तो मुझे जो है कंठस्थ याद है, 2 × 5 = 10 2 × 6 = 12 2 × 7 = 14 ये बहुत, ये क्या, दिस इज ऑल अबाउट द मदर टंग, मातृभाषा है, मातृभाषा का प्रभाव है, इसे हमको एक्सेप्ट करना पड़ेगा। एंड आई एम वेरी प्राउड, मुझे बहुत गर्व महसूस होता है कि सरकार अब इस दिशा में जो है प्रयास करने वाली है नई शिक्षा नीति। स्कूली और उच्च शिक्षा में छात्रों के लिए संस्कृत और अन्य प्राचीन भाषाओं का विकल्प भी रहेगा। भाषा के चुनाव की कोई बातें बहुत स्पष्ट लिखा हुआ है, कई विवाद हमको देखने को मिल रहे हैं भाषा पे, परंतु इस पॉलिसी से कोई बाध्यता नहीं है, कोई
एक पर्टिकुलर लैंग्वेज को सिलेक्ट करने की किसी भी विद्यार्थी पर कोई बाध्यता है ही नहीं. ये दिस द पॉलिसी सेज, ये दिस वाज ऑल अबाउट द लिंग्विस्टिक डाइवर्सिटी. अब तीसरा जो बहुत महत्वपूर्ण बात मैं आपसे करने जा रहा हूं वह है पाठ्यक्रम और मूल्यांकन संबंध सुधार. पाठ्यक्रम में क्या सुधार? इंप्रूवमेंट्स इन करिकुलम, इंप्रूवमेंट इन असेसमेंट. बहुत सारी बातें जो है हम करिकुलम और असेसमेंट पर करते रहते हैं. वी टॉक अबाउट अ लॉट, वी टॉक अबाउट करिकुलम, वी टॉक अबाउट असेसमेंट. बोर्ड ऑफ स्टडीज की हमारी मीटिंग्स होती है अक्सर, अक्सर करिकुलम पर बहस चलती रहती, असेसमेंट पर बहस चलती रहती. परंतु गवर्नमेंट हैज कम, गवर्नमेंट अब जो है पाठ्यक्रम और मूल्यांकन संबंधी सुधारों को लेकर फर्स्ट टाइम इन द हिस्ट्री ऑफ द कंट्री न्यू नेशनल एजुकेशन पॉलिसी में ही गवर्नमेंट ने यह बात इनकॉर्पोरेट कर ली और गवर्नमेंट ने यह बात कही है, इसमें प्रस्तावित किए कि नीति में प्रस्तावित सुधारों के अनुसार कला और विज्ञान, व्यावसायिक और शैक्षणिक विषयों एवं पाठ्यक्रमों तथा पाठ्यक्रम पाठ्येतर गतिविधियों के बीच बहुत अंतर नहीं होगा. अभी तक हम जो है आर्ट्स और साइंस को डिफरेंशिएट करते थे, वोकेशनल एजुकेशन को डिफरेंशिएट कर रहे हैं, अभी हम प्रोफेशनल एजुकेशन को डिफरेंशिएट कर रहे हैं, अलग अलग सब्जेक्ट्स को हम डिफरेंशिएट कर रहे हैं, अलग अलग करिकुलम को डिफरेंशिएट कर रहे हैं और मोस्ट इंपॉर्टेंटली एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज पर हमारा फोकस थोड़ा सा कम है. अब ये गवर्नमेंट ने इस न्यू एजुकेशनल पॉलिसी में ये बात कह दी है कि देयर विल नॉट बी एनी डिफरेंस बिटवीन एज फार एज यू स्टडी आर्ट्स, एज फार एज इफ यू स्टडी साइंस, वेदर यू स्टडी वोकेशनल सब्जेक्ट्स, वेदर यू स्टडी प्रोफेशनल सब्जेक्ट्स, प्योर साइंसेस, अप्लाइड साइंसेस, इनका करिकुलम, इनकी एक्स्ट्रा को करिकुलर एक्टिविटीज, इसमें कोई बहुत ज्यादा अंतर नहीं रहने वाला है. और कक्षा 6 से ही शैक्षणिक पाठ्यक्रम में व्यावसायिक शिक्षा को शामिल कर इंटर्नशिप की व्यवस्था, बहुत इंपॉर्टेंट चेंज आ रहा है. मैंने इसीलिए ही मित्रों अपनी आज के इस उद्बोधन की शुरुआत फेज की शायरी से ही की थी. बहुत फिट है आज की तारीख. न काम मिला, काम पढ़ाई में आड़े आता रहा और पढ़ाई काम से उलझती रही. क्या क्या बात है. अब सरकार ने यह फैसला कर लिया है कि आपकी जो पढ़ाई होगी वह पढ़ाई व्यावसायिक होगी, वोकेशनल एजुकेशन राइट फ्रॉम द क्लास 6 आपको प्रदान किया जाएगा एंड विथ इंटर्नशिप. बहुत इंपॉर्टेंट चेंज लाने का प्रयास गवर्नमेंट इस नई एजुकेशनल पॉलिसी से कर रही है. नेशनल काउंसिल ऑफ एजुकेशनल रिसर्च एंड ट्रेनिंग NCERT के द्वारा नेशनल करिकुलर फ्रेमवर्क फॉर स्कूल एजुकेशन तैयार किया जा रहा है. जैसे मैंने आपको बात की थी, अब नेशनल लेवल पे करिकुलम की बात होने लग गई है. अब स्कूल एजुकेशन में जो है हर स्टेट में या हर डिस्ट्रिक्ट में हर स्कूल के अपने अपने अलग अलग पाठ्यक्रम नहीं हुआ करेंगे. NCERT इज वर्किंग ऑन नेशनल करिकुलर फ्रेमवर्क फॉर स्कूल एजुकेशन. एक जैसा पाठ्यक्रम पूरे देश में, एक जैसे पाठ्यक्रम पर चर्चा प्रारंभ हो चुकी है. जब छात्रों के समग्र विकास की बात आती तो लक्ष्य यह है कि कक्षा 10 और कक्षा 12 की परीक्षाओं में भी बदलाव किया जाए. भविष्य में सेमेस्टर प्रणाली, सेमेस्टर सिस्टम आ सकता है या कुछ ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस भी इसमें इंट्रोड्यूस किए जा सकते हैं. मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस भी जो है, जिसे हम MCQs कहते हैं, वो भी इंट्रोड्यूस करने की जो है सरकार की योजना है. और एक और बात पर सरकार काम कर रही, पाठ्यक्रम और मूल्यांकन की बात कर रहे हैं हम, मूल्यांकन के लिए सरकार एक और बात कर रही, मानक निर्धारक निकाय का नेशनल असेसमेंट सेंटर, राष्ट्रीय आकलन केंद्र की स्थापना सरकार अब करने जा रही है, जहां पे नेशनल असेसमेंट सेंटर, नेशनल लेवल पर
जो है असेसमेंट होगा, एक रूपता मिलेगी सब जगह असेसमेंट की। सरकार उसके मानक, उसके स्टैंडर्ड्स जो है अभी से ही निर्धारित करने जा रही है। बहुत इंपॉर्टेंट चेंज जो है हम आने वाले वर्षों में हमको देखने को मिलेगा। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की हमारे इंजीनियरिंग के स्टूडेंट्स बात करते, बीटेक लेवल पे बात करते हैं अभी, मैनेजमेंट के स्टूडेंट्स अभी बात करते हैं, आईटी प्रोफेशनल्स बात करते हैं आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की। नाउ आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस विल बी इंट्रोड्यूस फ्रॉम स्कूल लेवल। बहुत इंपॉर्टेंट बात। प्रगति का मूल्यांकन, छात्रों को अपने भविष्य जुड़े निर्णय में सहायता लेने के लिए कृत्रिम बुद्धिमत्ता, जिसे हम बोलते हैं आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से संबंधित सॉफ्टवेयर को हम स्कूल लेवल पर ही अब इंट्रोड्यूस करने जा रहे हैं। बहुत बड़ा सोशल चेंज, बहुत बड़ा एटीट्यूडनल चेंज हमको देखने को मिलेगा इससे, राइट फ्रॉम द स्कूल लेवल। हम बात करते हैं एटीट्यूड की, हम बात करते हैं मनोवृत्तियों की, हम समाज शास्त्री हैं, समाज वैज्ञानिक हैं, मनोवृत्तियों की बात अक्सर किया करते हैं, हम समाजीकरण की बात करते हैं, संस्कृतिकरण की बात करते हैं। मनोवृत्तियों में परिवर्तन तकनीक से होता है, टेक्नोलॉजिकल चेंज की हम लगातार बात कर रहे हैं। टेक्नोलॉजिकल चेंज परंतु कैसे आएगा, ये सरकार ने यहाँ पर सुनिश्चित कर दिया। नाउ कमिंग ऑन टू रिफॉर्म्स रिलेटेड विथ एजुकेशन, शिक्षण व्यवस्था से संबंधित क्या क्या सुधार यहाँ पे हमको देखने को मिलने वाला है। शिक्षकों की नियुक्ति काफी हल्ला गुल्ला मच रहा है, बहुत हल्ला गुल्ला, शिक्षकों की बहुत कमी है, शिक्षक है ही नहीं स्कूलों में, प्री प्राइमरी, प्राइमरी एजुकेशन, सेकेंडरी एजुकेशन, वैकेंसीज पड़ी हुई है ढेर सारी। परंतु सरकार ने यह सुनिश्चित करने जा रही है सरकार कि हर स्टूडेंट को, हर विद्यार्थियों को शिक्षक की उपलब्धता हो, शिक्षकों की उपलब्धता इस नई राष्ट्रीय शिक्षा नीति के माध्यम से सुनिश्चित हो रही, उन्हें पदोन्नति के, उन्हें प्रमोशन के जो है अवसर मिले, अपॉर्चुनिटीज मिले, यह भी इसके माध्यम से सुनिश्चित हो रहा है। एक और चीज बहुत इंपॉर्टेंट मैं आपसे करना चाह रहा हूं, नेशनल प्रोफेशनल स्टैंडर्ड्स फॉर टीचर्स। सरकार अब बात करने आ गई है, केवल टीचर का केवल काम नहीं है कि स्कूल में आए, पढ़ाए और चल दिए, बस जो मर्जी आए, जो क्लास में बोला और चलते बने। प्रोफेशनल स्टैंडर्ड्स नाउ गवर्नमेंट इज डिसाइडिंग एट नेशनल लेवल, और एनसीटी को यह टास्क दिया हुआ है कि 2022 तक जो है एक नेशनल प्रोफेशनल स्टैंडर्ड्स को जो है इसका, इसको डेवलप करे और इसका एक नया फ्रेमवर्क बहुत जल्दी आपको जो है आपके सामने आने वाला है, विच विल डिसाइड द स्टैंडर्ड्स ऑफ टीचर्स इन स्कूल लेवल एंड इन हायर एजुकेशन। अध्यापक शिक्षा है तो राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की बात हो रही है, नेशनल करिकुलम फ्रेमवर्क फॉर टीचर एजुकेशन इज ऑल्सो इन द प्लेस। इसकी भी जो है एनसीटी एनसीईआरटी जो है इसकी भी चर्चा कर रहा है, इस पर भी काम कर रहा है। और सरकार ने यह इसमें इस नीतिगत निर्णय सरकार ने यह ले लिया कि बाय द ईयर 2030 अध्यापन के लिए न्यूनतम 4 ईयर्स इंटीग्रेटेड बीएड की डिग्री, बैचलर ऑफ एजुकेशन की डिग्री अनिवार्य होगी, कंपलसरी होगी टू बी अ टीचर इन प्राइमरी, प्री प्राइमरी और सेकेंडरी स्कूल लेवल। बीएड की डिग्री, 4 इयर्स इंटीग्रेटेड कोर्स बहुत जल्दी जो है हमारे देश में शुरू होने वाला है, सरकार ने यह नीतिगत निर्णय ले लिया। नाउ कमिंग टू द प्रोविजंस रिलेटेड विद हायर एजुकेशन, उच्च शिक्षा से संबंधित क्या क्या प्रावधान है, आइए इस पर भी एक नजर डाल देते, बिकॉज वी आर ऑल फ्रॉम द फ्रेटर्निटी ऑफ हायर एजुकेशन, आइए एक नजर हम डाल लेते हैं। हायर एजुकेशन में आप सभी इस बात से जो है अग्री करेंगे कि विगत 6-7 वर्षों से हम लगातार बात कर रहे हैं जीईआर की, ग्रॉस एनरोलमेंट रेशियो, सकल नामांकन अनुपात। सरकार का यह प्रयास है, इस नीतिगत निर्णय सरकार ने ले लिया है कि ग्रॉस एनरोलमेंट रेशियो इज टू बी 50% बाय द ईयर 2030
2018 तक ये 26.3% था, इसे जो है बढ़ाकर 50% करने का सरकार का लक्ष्य है और इसके लिए 3.5 करोड़ नई स्टूडेंट वैकेंसी सीट में जो है वृद्धि हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूशंस में होने वाली है। मतलब हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूशंस का इनटेक बढ़ने वाला है बाय 3.5 करोड़। सरकार ने यह नीतिगत निर्णय इस नई राष्ट्रीय शिक्षा नीति के माध्यम से। और एक और बहुत, हमने शुरुआत जब हम यूरोपियन कम्युनिटी की बात कर रहे थे, मैंने उसकी शुरुआत जो है फ्लेक्सिबिलिटी से की थी, लचीलापन। क्या होता है लचीलापन? लचीलेपन से हमारा तात्पर्य क्या है? उद्देश्य में भी, नई शिक्षा नीति के उद्देश्य में भी जो है इस बात को मैंने विशेष रूप से हाईलाइट किया था, लचीलापन। क्या क्या मतलब, क्या फ्लेक्सिबिलिटी मतलब क्या? फ्लेक्सिबिलिटी सरकार लेके आई है मल्टीपल एंट्री एंड एग्जिट स्कीम, एक नई स्कीम लेके आ गई सरकार हायर एजुकेशन लेवल पे। मल्टीपल एंट्री होगी, मल्टीपल एग्जिट की व्यवस्था भी हायर एजुकेशन में है, आप इस नई शिक्षा नीति में है, टू मेक एजुकेशन मोर फ्लेक्सिबल। फ्लेक्सिबिलिटी की बात कर रहे हैं हम, इंटरनेशनल लेवल पे बात हो रही है फ्लेक्सिबिलिटी, ग्लोबल स्टैंडर्ड्स है इसके फ्लेक्सिबिलिटी। हम अपनी शिक्षा व्यवस्था को ग्लोबल स्टैंडर्ड पर लेकर जाना चाहते हैं, ग्लोबल स्टैंडर्ड पर लेकर जाना चाहते हैं तो फ्लेक्सिबिलिटी इज अ मस्ट। बहुत हल्ला गुल्ला मच रहा है, क्या होता है मल्टीपल एंट्री एग्जिट, या फालतू की बातें सरकार कर रही है, क्या क्या मतलब सरकार क्या चाहती, कई तरह की बातें हो रही, पर इसके लिए जो है हमें पूरी नीति को समझना होगा, पूरी नीति को पढ़ना होगा, लंदन कम्युनिक को देखना होगा, उससे पढ़ना होगा, बोलोगनिया कमीट को हमने देखना पड़ेगा, यूरोपियन कम्युनिटी क्या चाह रही है, किस ओर आगे बढ़ रही है। यदि हम अपने शिक्षा व्यवस्था को वैश्विक स्तर पर लेकर जाना चाहते हैं तो दिस इज आई थिंक अ वेरी गुड स्टेप टेकन बाय द गवर्नमेंट इन दिस न्यू नेशनल एजुकेशन पॉलिसी। अब 3 या 4 वर्ष के स्नातक कार्यक्रम में छात्र कई स्तरों पर पाठ्यक्रम छोड़ भी सकते हैं और उसके अनुरूप डिग्री या सर्टिफिकेट या डिप्लोमा प्रदान कर दिया जाएगा। ये स्कीम उसकी 1 वर्ष के बाद यदि वो छोड़ देता है तो उसे सर्टिफिकेट मिल जाएगा, 2 वर्ष के बाद एडवांस डिप्लोमा उसे मिल जाएगा, 3 वर्ष तक यदि हायर एजुकेशन में अध्ययन करता है वो तो उसे डिग्री मिल जाएगी, और 4 वर्षों के बाद शोध के साथ डिग्री, डिग्री विथ रिसर्च आफ्टर 4 इयर्स ऑफ इंटीग्रेटेड हायर एजुकेशन। 4 साल यदि वो लगातार पढ़ता है तो डिग्री विथ रिसर्च उसको मिल जाएगा। एक और बहुत बड़ा चेंज सरकार इसमें लेकर आ रही है जो जिसका मैं उल्लेख विशेष रूप से करना चाहूंगा, एकेडेमिक बैंक ऑफ क्रेडिट। सरकार एकेडेमिक बैंक ऑफ क्रेडिट की अब बात कर रही है, क्रेडिट स्कोर जो है आपका जो है इसमें अपलोड कर दिया है, वेदर यू चेंज द ऑर्गेनाइज, यू चेंज द इंस्टीट्यूशन, यू ग्रो फ्रॉम वन डिस्ट्रिक्ट टू अदर, यू चेंज द स्टेट, योर करियर विल नॉट बी अफेक्टेड, योर एजुकेशन, आपको उच्च शिक्षा ग्रहण करने में कहीं पर भी कोई समस्या नहीं आएगी, बिकॉज क्यों, क्योंकि आपका स्कोर एकेडेमिक बैंक ऑफ क्रेडिट में अपलोडेड है ऑलरेडी, और उस एकेडेमिक बैंक ऑफ क्रेडिट से आपको क्रेडिट मिलते रहेंगे आफ्टर कंप्लीटिंग फर्स्ट ईयर ऑफ हायर एजुकेशन इन द इन अ पर्टिकुलर स्टेट, यू कैन मूव टू अनदर स्टेट टू कंप्लीट योर सेकेंड ईयर ऑफ हायर एजुकेशन, और यू कैन मूव टू सम अदर स्टेट टू कंप्लीट योर थर्ड ईयर ऑफ हायर एजुकेशन, फोर्थ ईयर ऑफ एजुकेशन, आपको डिग्री जो है मिल जाएगी, बिकॉज गवर्नमेंट ने एक नई योजना, एक नई स्कीम जो लेकर आ रही है, सुनिश्चित करेगी कि आपका कहीं पर भी हायर एजुकेशन के दौरान उच्च शिक्षा प्राप्त करने में कोई ब्रेक नहीं। एमफिल को समाप्त कर दिया गया है, हायर एजुकेशन कमीशन ऑफ इंडिया की मैंने चर्चा की थी, हायर एजुकेशन कमीशन ऑफ इंडिया बन रहा है, इसमें मेडिकल एजुकेशन और लीगल एजुकेशन को छोड़ के हर तरह की शिक्षा को इंटीग्रेट किया गया है हायर एजुकेशन कमीशन ऑफ इंडिया में।
इसको जो है ट्रांसपेरेंटली काम करने के लिए, जो प्रोविजंस है उसको इम्प्लीमेंट करने के लिए अलग अलग बॉडीज, इसमें अलग अलग इंस्टीट्यूशंस भी सरकार बना रही है. फॉर एग्जांपल विनियम हेतु सरकार ने नेशनल हाई एजुकेशन रेगुलेटरी काउंसिल का सरकार गठन करने जा रही है, जिसे NHERC बोला गया. एक रेगुलेटरी काउंसिल होगी जो नेशनल हायर एजुकेशन कमीशन को जो असिस्ट करेगी इन रेगुलेटिंग द हायर एजुकेशन इन द कंट्री. मानक निर्धारण के लिए जनरल एजुकेशन काउंसिल बन रही है. इसमें फाइनेंशियल असिस्टेंस की जहां तक बात है तो हायर एजुकेशन ग्रांट्स काउंसिल भी सरकार इसके अंतर्गत बनाने का वादा सरकार ने, बनाने का प्रयास सरकार कर रही है. एज फार एज एक्रेडिटेशन इज कंसर्न, नेशनल एक्रेडिटेशन काउंसिल जो हमारी है, जिसे हम NAC के नाम से जानते हैं, उसमें एक शब्द जो है हटा दिया गया है, नेशनल एक्रेडिटेशन काउंसिल. इट विल नॉट बी नाउ नेशनल असेसमेंट एंड एक्रेडिट, इट विल बी नाउ नेशनल एक्रेडिटेशन काउंसिल ओनली. मैंने अभी बात की थी 3.5 करोड़ सीटें बढ़ रही है, 3.5 करोड़ सीटें बढ़ रही, मतलब एक बहुत बड़ी खुशखबरी है हमारे खास तौर से साइंस के स्टूडेंट्स के लिए, हु आर एस्पायरेंट्स ऑफ IITs, ग्रेजुएट्स के लिए हु आर एस्पायरेंट्स ऑफ IIMs. इसका मतलब सीधा सीधा ये है कि IITs और IIMs की भी इंटेक कैपेसिटी भविष्य में बढ़ने जा रही है, और इनके समकक्ष IIT और IIM के समकक्ष गवर्नमेंट नाउ इज गोइंग टू एस्टेब्लिश मल्टी डिसिप्लिनरी एजुकेशन एंड रिसर्च यूनिवर्सिटी, जिसे मेरू का नाम दिया गया, बहु विषयक शिक्षा और अनुसंधान विश्वविद्यालयों की सरकार स्थापना करने जा रही है. यहाँ पे मल्टी डिसिप्लिनरी अप्रोच होगी, हर विषय की जहाँ पर शिक्षा प्रदान की जाएगी एट पार विथ IITs, एट पार विथ IIMs. बहुत बहुत इंपॉर्टेंट स्टेप. दीज आर द प्रोविजंस विच मेक आवर सोशल डायमेंशन मोर डायनेमिक, विच मेक आवर सोसाइटी मोर डायनेमिक, मोर वाइब्रेंट, इनोवेटिव. इनोवेशन की हम बात कर रहे हैं, रिसर्च ओरिएंटेड हम बात कर रहे हैं इसकी, परंतु इसकी आवश्यकता क्यों पड़ी, नेसेसिटी क्यों है. मैंने आवश्यकताओं की हम चर्चा कर रहे हैं लगातार, परंतु सरकार का नजरिया क्या है, क्या इंपॉर्टेंट वर्ड सरकार ने यूज करे हैं, आइए उस पर एक नजर डाल लेते हैं. आवश्यकता सरकार को इसलिए कि नाउ गवर्नमेंट इज मूविंग अवे फ्रॉम क्लोज्ड एंडेड करिकुलम टू ओपन एंडेड करिकुलम. क्लोज एंडेड करिकुलम की बात अब गवर्नमेंट समाप्त करने जा रही है, अब ओपन एंडेड करिकुलम की ओर सोसाइटी, आवर एजुकेशनल सिस्टम इज मूविंग टुवर्ड्स ओपन एंडेड करिकुलम. इसलिए इसकी आवश्यकता है नई शिक्षा नीति की. ओपन एंडेड करिकुलम की बात ही नहीं होती है अभी, ये नई शिक्षा नीति में we'll be talking about ओपन एंडेड करिकुलम, विल बी टॉकिंग अबाउट आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, विल बी टॉकिंग अबाउट एनवायरमेंटल एजुकेशन, विल बी टॉकिंग अबाउट ऑर्गेनिक लिविंग. फोकस इन ऑन मिडिल लेवल पे, सेकेंडरी लेवल स्कूल एजुकेशन पर ही जो है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, एनवायरमेंट एजुकेशन, ऑर्गेनिक लिविंग पर फोकस होगा. होलिस्टिक अप्रोच है ये, नई शिक्षा नीति की एक होलिस्टिक अप्रोच है ये. इसीलिए बहुत इंपॉर्टेंट टर्म्स गवर्नमेंट ने यूज करी, स्किल पर जोर दे रही. हमने बात की राइट फ्रॉम द क्लास 6 स्टैंडर्ड 6 वोकेशनल एजुकेशन, वोकेशनल सब्जेक्ट इंट्रोड्यूस करने वाले हैं विथ इंटर्नशिप. रटने वाली लर्निंग को अब खत्म कर रहे हैं हम, रटने वाली प्रवृत्ति को हम खत्म कर रहे हैं, उस प्रवृत्ति से अब हम दूर जा रहे हैं. इंटरेक्टिव क्लास, एक्सपेरिमेंटल लर्निंग को जो है प्रमोट किया जा रहा है. गवर्नमेंट इज प्रमोटिंग इंटरेक्टिव क्लासरूम टीचिंग. क्लासरूम टीचिंग इज नॉट ओनली वन वे नाउअडेज, इट विल बी इंटरेक्टिव वन. इंटरेक्टिव क्लासरूम टीचिंग होगी, रिसर्च विद फोकस ऑन
फोकस जो है तीन आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पे भी फोकस होगा, उसका एनवायरमेंटल एजुकेशन पे भी फोकस होगा और ऑर्गेनिक लिविंग पे भी फोकस होगा और एक्सपेरिमेंटल लर्निंग को हम इसमें बढ़ावा देंगे, प्रमोट करने वाले हैं और इसमें क्वेश्चन पेपर सेट करने के तरीके भी आने वाले वर्षों में बदलने वाले हैं। जो अभी जो प्राइम टॉपिक्स चल रहे हैं, जो रिसर्च का जो हमारा एरिया चल रहा है, यू ऑल अग्री, नैनो टेक्नोलॉजी, साइबर सिक्योरिटी पे बात हो रही है, जीनोमिक्स पे जो है हमारे टेक्नोक्रेट्स बात कर रहे हैं, आईआईटीएंस बात कर रहे हैं, आईआईएम के प्रोफेशनल्स बात कर रहे हैं हमारे, ये सब जानकारी अब स्कूल लेवल पर ही प्रदान की जाने वाली है। नैनो टेक्नोलॉजी, साइबर सिक्योरिटी एंड जीनोमिक्स, ऐसे सब्जेक्ट जो है स्कूल लेवल पर ही इंट्रोड्यूस कर, अच्छी मार्किंग की स्कीम आएगी। द प्रोसेस ऑफ इवेल्यूएशन इज गोइंग टू चेंज, और जो मैंने बात की थी आपसे अभी भी, आईआईटी में सीटें बढ़ेगी, आईआईएम्स में सीटें बढ़ेगी। अब एक और बात जो है गवर्नमेंट ने कही है कि आईआईटी में अब साइंस के अलावा दूसरे नए विषयों को, नए क्षेत्रों को भी एक्सप्लोर करने का मौका मिलने वाला है। मल्टीडिसिप्लिनरी अप्रोच गवर्नमेंट की है, यहाँ मल्टीडिसिप्लिनरी यूनिवर्सिटीज गवर्नमेंट एस्टेब्लिश करने जा रही है। मेरा सभी सहभागियों से निवेदन है कि कृपया अपना माइक म्यूट करें, प्लीज, कुछ आवाजें आ रही हैं, माइक को आप अनम्यूट कर लेते हैं इसलिए कुछ डिस्टर्बेंस, प्लीज म्यूट योर माइक। आईआईटी में सीटें बढ़ रही हैं, ये बात मैंने आपसे कही थी, ग्रॉस एनरोलमेंट रेशियो जो है हमें 50% तक पहुंचाना है, तो आईआईटी की, आईआईएम्स की सीटें जो है बढ़ेगी। चेंज आ रहा है 10+2+3 के एग्जिस्टिंग सिस्टम से, जब चेंज विल बी टू 5+3+3+4, ये चेंज होने वाला है। 5 साल का फाउंडेशन कोर्स, 3 साल की प्रिपरेटरी कोर्स, 3 ईयर्स मिडिल लेवल एंड 4 ईयर्स एट सेकेंडरी लेवल स्कूल टीचिंग विल बी देयर इन दिस न्यू एजुकेशन पॉलिसी। मल्टीपल एंट्री एंड एग्जिट स्कीम इन कॉलेज लेवल, 1 साल में सर्टिफिकेट, 2 साल में एडवांस डिप्लोमा, 3 ईयर्स बैचलर डिग्री, 4 ईयर्स सक्सेसफुल कंप्लीशन ऑफ 4 ईयर्स डिग्री विथ रिसर्च, बहुत इंपॉर्टेंट। मल्टीपल एंट्री और एग्जिट का विकल्प जो है हमें मिलने वाला है। डीम्ड यूनिवर्सिटी का दर्जा खत्म होगा, कॉलेजेस को यूनिवर्सिटीज के, प्लीज मेरा पुनः निवेदन है कि अपना माइक अनम्यूट करिए प्लीज। कॉलेजों के लिए यूनिवर्सिटीज से मान्यता की अब जरूरत नहीं, ऑटोनॉमी देने का, अगले 15 वर्षों में सभी कॉलेजों को डिग्री देने की ऑटोनॉमी होने वाली है इस जो है इस। आंसर टू ईच एंड एवरी क्वेश्चन, मुझे ये बताते हुए बहुत हर्ष है, मुझे फक्र है, मुझे गर्व भी है, मैं आपको बता रहा हूँ कि प्राइम मिनिस्टर हिमसेल्फ हैज आंसर्ड ईच एंड एवरी क्वेश्चन कमिंग आउट फ्रॉम दिस न्यू नेशनल एजुकेशन पॉलिसी। प्राइम मिनिस्टर ने आके जो है जिज्ञासाओं को शांत किया है, कई सारे प्रश्न, नीड ऑफ न्यू एजुकेशन पॉलिसी, प्राइम मिनिस्टर ने खुद बोला है कि क्यों नीड है, क्या कारण है कि हम इस नई एजुकेशन पॉलिसी को लेकर आ रहे हैं। डॉक्टर, वकील, इंजीनियर बनाने का अब युग जा रहा है, होड़ बची हुई थी अभी कि डॉक्टर बनाना है मुझे, इंजीनियर बनाना है मुझे, वकील बनाना है मुझे, अब इस कंपटीशन से जो है हमारे स्टूडेंट्स को बाहर निकालने का समय, प्रधानमंत्री जी खुद बोल रहे हैं। बहुत प्रश्न, 5वीं तक की कक्षा मातृभाषा, इंग्लिश स्पीकिंग, कॉन्वेंट एजुकेशन में जो पढ़े हुए हैं, हार्वर्ड में पढ़े हुए जो हमारे जो पॉलिटिशियंस हैं, बहुत सारे एजुकेशनलिस्ट हैं, बहुत सारे बड़ा प्रश्न, बहुत बहुत बड़ी बड़ी बातें बोल रहे हैं कि 5वीं तक की कक्षा और उसके आगे की भी कक्षा मातृभाषा में पढ़ाने के लिए क्यों बोल रहे हैं। अरे आप खुद के दिल से ये बात पूछ के देखिए, मातृभाषा में आपको जल्दी समझ में आता है या कोई एक्सटर्नल दूसरी कोई लैंग्वेज में, या जिसे हम बोलते हैं वेस्टर्न लैंग्वेज में आप पढ़ते हैं जल्दी समझ में। और बच्चों, रिसर्च ओरिएंटेड, इनोवेटिव स्किल बच्चों में पहले से ही हमको डेवलप करनी, विकसित करनी है, राइट फ्रॉम द एज ऑफ
3 years मातृभाषा बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है. ही मस्ट एक्सेप्ट इट. हमको एक्सेप्ट करना चाहिए ये बात कि बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रही है. एंड वी मस्ट बी प्राउड ऑफ दिस ऑल्सो कि आई एम प्राउड कि माय मदर टंग इज हिंदी. आई एम प्राउड ऑफ दिस. 10+2 को हटा के 5+3+3+ अरे यार क्या वो का वही 10+2 हटा के बस ये कर दिया. ना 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 बहुत बड़ा चेंज आ रहा है. बहुत बड़ा क्यों? क्योंकि एंक्वायरी बेस्ड, डिस्कवरी बेस्ड, डिस्कशन बेस्ड एंड एनालिसिस बेस्ड इंटरैक्टिव क्लासेस होने वाली है. पॉलिसी बोल रही है ये क्लासरूम टीचिंग इज नाउ नॉट गोइंग टू बी अ ट्रेडिशनल वन. परंपरागत शिक्षा, परंपरागत कक्षाएं नहीं. The classroom teaching will be inquiry based. The classroom teaching will be discovery based. The classroom teaching will be discussion based and analysis based. Interactive classroom होने वाली है और इसके लिए government global standards भी तय कर रही है. अपने खुद के standards को global standard के समकक्ष ले जाने का सरकार लगातार प्रयास कर रही है. इसीलिए 10+2 से एक कदम सरकार ने आगे बढ़ाया है और 5+3+3+4 का ये जो करिकुलम है नया ये हमारे सामने है. मल्टीपल एंट्री एग्जिट बहुत हल्ला मच रहा है इस पे भी. मल्टीपल मैंने आपसे बात लगातार मैं आपसे बात कर रहा हूँ. लचीला प्लान, फ्लेक्सिबिलिटी होना बहुत जरूरी है. ऐसा नहीं, स्टूडेंट्स को ऐसा नहीं लगना चाहिए कि एक साल मेरा कॉलेज का खराब चला गया, मुझे कुछ भी हासिल नहीं हुआ. एक साल बाद यदि उसकी इच्छा होती है, यदि कि कुछ मैं काम करना चाहता हूँ, माय फाइनेंशियल कंडीशन इज नॉट सो गुड टू कंटिन्यू एजुकेशन फॉर सेकंड ईयर इन द कॉलेज, उसके पास ये फ्लेक्सिबिलिटी होनी चाहिए कि यार चलो एक साल मैंने पूरा कर लिया, दो साल में काम कर लेता हूँ. दो साल बाद पुनः इच्छा जागृत होगी कि यार चलो मैं सेकंड ईयर में एडमिशन ले लेता हूँ. मल्टीपल एंट्री स्कीम है गवर्नमेंट की, इसीलिए एग्जिट स्कीम भी है गवर्नमेंट की. और एकेडमिक क्रेडिट स्कोर उसका जो है ऑलरेडी अपलोडेड है, कभी भी किसी भी समय वो एंट्री कर सकता है, कभी भी किसी समय वो एग्जिट कर सकता है. फ्लेक्सिबल एजुकेशन, वी आर टॉकिंग अबाउट द फ्लेक्सिबिलिटी इन हायर एजुकेशन नाउ इन दिस न्यू एजुकेशनल पॉलिसी. और एक और वर्ड सरकार ने बहुत इंपॉर्टेंट यूज किया है, मैं मल्टीपल एंट्री और एग्जिट स्कीम के अंतर्गत रीस्किलिंग एंड अप स्किलिंग. रीस्किलिंग स्किल आगे परंतु रीस्किलिंग करना जरूरी होता है. अप स्किलिंग करना कैसे, सरकार इस पर बात करती है. नॉट ओनली ऑन द स्किल, गवर्नमेंट इज नाउ टॉकिंग अबाउट रीस्किलिंग एंड अप स्किलिंग ऑल्सो इन दिस न्यू नेशनल एजुकेशन पॉलिसी. अचीवमेंट्स क्या होंगे इसके, क्या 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 हासिल होने वाला है नई शिक्षा नीति से, क्या मिलने वाला है यार. पढ़ने से तो मेरे को कोई समझ नहीं आया. कई सारी बातें हम लगातार प्रिंट मीडिया, सोशल मीडिया में, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया में हम लगातार देख रहे हैं. अभी तक सरकार ने यह बात बोली, अभी तक की हमारी शिक्षा वॉट टू थिंक पर आधारित थी. वॉट टू थिंक, सोचता था यार कि मैं क्या सोचूं, वॉट टू थिंक. अब नाउ वी आर मूविंग टूवर्ड्स हाउ टू थिंक, वॉट टू थिंक से नाउ दिस एजुकेशनल पॉलिसी इज टेकिंग अस टूवर्ड्स हाउ टू थिंक. बहुत बड़ा चेंज आ रहा है हमारे यहां. वॉट टू थिंक नहीं, हाउ टू थिंक. यह बात सरकार कर, सूचनाओं की बाढ़ है, मोबाइल से हर जानकारी मोबाइल पर उपलब्ध है. ऐसे में हमको ये मालूम होना चाहिए कि हमें क्या पढ़ना है, हाउ टू थिंक. क्रिटिकल और इनोवेटिव एबिलिटी वी हैव टू डेवलप इन अवर यूथ. ऐसी क्रिटिकल इनोवेटिव एबिलिटी कैसे डेवलप करें, तभी डेवलप हो सकती है व्हेन आवर क्लासरूम विल बी इंटरैक्टिव, व्हेन आवर क्लासरूम विल बी descriptive, when our classroom will be research oriented, innovative.
पैशन सरकार बात कर रही, पैशन, पैशन इन एजुकेशन की सरकार बात कर रही, पर्पस ऑफ एजुकेशन की अब सरकार बात कर रही है। तो वी आर मूविंग टुवर्ड्स दैट, व्हाट टू थिंक से नाउ वी मूविंग टुवर्ड्स हाउ टू थिंक। और एक और बात बहुत इंपॉर्टेंट है, फ्यूचर रेडी की अब सरकार बात कर रही है। फ्यूचर रेडी क्या, 10 साल बाद क्या फ्यूचर होने वाला है, अभी से प्रेडिक्ट कर रही सरकार। एंड वी आर मोल्डिंग अवर यूथ, वी आर डेवलपिंग अवर यूथ, वी आर डेवलपिंग द स्किल्स, रीस्किल्स, वी आर अपस्किलिंग अवर यूथ टू मेक देम फ्यूचर रेडी। बहुत इंपॉर्टेंट बात गवर्नमेंट इस न्यू एजुकेशनल पॉलिसी के माध्यम से करने वाली है। और यकीन मानिए मित्रों, माई डियर स्टूडेंट्स, परम आदरणीय देवी और सज्जनों, सोसाइटल चेंज एक बहुत बड़ा इससे आने वाला है। 21वीं सदी के नई भारत की नींव ये नई राष्ट्रीय शिक्षा नीति रखने वाली है, पूरी नींव। बहुत बड़ी बड़ी बातें सरकार, लोग बोल रहे हैं, पॉलिसी मेकर्स, बहुत सारे एडमिनिस्ट्रेटर्स ये बात बोल रहे हैं कि बड़ी बड़ी बातें तो कर ली, इसको लागू, इसको इंप्लीमेंट कैसे करेंगे हम। मित्रों, वेयर देयर इज अ विल देयर इज अ वे, जहां पर इच्छा शक्ति है वहां पर रास्ते अपने आप निकल आते हैं। और मुझे ये बताते गर्व है इस बात पर कि हमारे देश में आज एक ऐसी लीडरशिप है, हमारे देश में आज एक ऐसी गवर्नमेंट है जिसमें पॉलिटिकल जो है विल की कमी नहीं है, पॉलिटिकल विल है। और प्रधानमंत्री जी ने खुद आकर लोगों को संबोधित करते हुए ये बात बोल दी है कि राजनीतिक इच्छा शक्ति के साथ हम इस नई राष्ट्रीय शिक्षा नीति को अमली जामा पहनाने जा रहे हैं। He has made it very clear and his political will is very clear. और देश के नागरिकों को उनकी इच्छा शक्ति के बारे में किसी प्रकार का भ्रम भी नहीं है। तो जब इच्छा शक्ति है तो मान के चलिएगा, इम्प्लीमेंटेशन के लिए हर स्टेक होल्डर को प्रतिबद्ध अब होना ही पड़ेगा। एज अ टीचिंग लर्निंग इंस्टीट्यूशन, यूनिवर्सिटीज, एज अ कॉलेज, हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटीज है। एज अ प्रोफेशनल, एज अ प्रोफेसर, हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटीज है। इस नई शिक्षा नीति से जुड़े हुए हर स्टेक होल्डर की, वेदर ही इज इंडस्ट्रियलिस्ट, वेदर ही इज अ स्टूडेंट, वेदर इट इज अ ट्रस्ट और इट इज अ नॉन गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन, हर स्टेक होल्डर की एक रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि इस नई शिक्षा नीति के प्रावधानों को हमें अमली जामा पहनाना है। प्रोफेसर्स की भी बहुत बहुत रिस्पॉन्सिबिलिटीज है, देश को जो है अच्छे स्टूडेंट्स देना है, गुड ह्यूमन बीइंग्स देश को प्रोवाइड करना है, कंट्री को प्रोवाइड करना है, गुड प्रोफेशनल्स कंट्री को प्रोवाइड करना है। एक बहुत बड़ा चैलेंज, द बिग चैलेंज इज बिफोर द प्रोफेसर्स। मित्रों, दीज वॉज ऑल अबाउट द सोशल डायमेंशंस ऑफ न्यू नेशनल एजुकेशन पॉलिसी। आई होप आई हैव मेड माय पॉइंट, आई हैव मेड माय स्पीच वेरी क्लियर, इट वॉज टू द पॉइंट। एंड आप सभी जो मुझे लगातार सुन रहे हैं, आई थिंक फॉर लास्ट 1 आवर, आप सबके प्रति मैं अपनी कृतज्ञता ज्ञापित करना चाहता हूं, आप सबके प्रति मैं अपना आभार व्यक्त करना चाहता हूं, आप सबको धन्यवाद देना चाहता हूं कि बहुत पेशेंट हियरिंग आपने जो किया है। आई एम सो ग्रेटफुल टू ऑल ऑफ यू, मैं समस्त देवी उपस्थित देवी और सज्जनों का, समस्त फैकल्टी मेंबर्स का आभार व्यक्त करना चाहता हूँ। एंड फॉरमोस्ट, लास्ट बट नॉट द लीस्ट, आई एम थैंकफुल टू द टीम who is conducting successfully this webinar. Thanks to Dr. J.C. Patel sahab.
थैंक्स टू कोऑर्डिनेटर मैम चंद्रिका रावल मैम, थैंक्स टू यू, थैंक्स टू वाइस चांसलर, थैंक्स टू को वाइस चांसलर, थैंक्स टू डायरेक्टर डॉक्टर राजश्री मैम, एंड थैंक्स टू ईच एंड एवरी वन हु इज एसोसिएटेड विद दिस वेबिनार. थैंक यू वंस अगेन, थैंक यू वेरी मच. इन चार लाइनों के माध्यम से मैं अपना वक्तव्य समाप्त करना चाहूंगा. असफलता एक चुनौती है, इसे स्वीकार करो. असफलता एक चुनौती है, इसे स्वीकार करो. क्या कमी रह गई है, देखो और सुधार करो. जब तक सफल ना हो नींद चैन को त्यागो तुम. जब तक सफल ना हो नींद चैन को त्यागो तुम. संघर्ष का मैदान छोड़कर मत भागो तुम. कुछ किए बिना ही जय जयकार नहीं होती. कोशिश करने वालों की कभी हार ना होती. जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम, स्टे सेफ, स्टे होम एंड स्टे अपडेटेड. नमस्कार. थैंक यू सर. सर आपने बहुत ही डिटेल में हमारी जो एजुकेशन पॉलिसी है उनके अलग अलग डायमेंशंस और 21st जो हमारी सेंचुरी है इसमें ये नई एजुकेशन की क्या आवश्यकता है और हमारी जो शिक्षा नीति है इसमें परिवर्तन की क्या आवश्यकता थी वो आपने बहुत ही अच्छी तरह से बताया. युवा को साइंटिफिक मोड से कैसे आगे बढ़ाया जाए आपने बहुत ही अच्छी तरह डिटेल में बताया. राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 में प्रमुख बिंदु क्या है, इसमें प्रारंभिक शिक्षा संबंधित प्रावधान क्या है, लिंग्विस्टिक का डाइवर्सिटी का क्या है, एंड यू ऑल्सो टॉक अबाउट इम्प्रूवमेंट इन करिकुलम एंड असेसमेंट. शिक्षा संबंधित सुधार हमें क्या लेना है, टू बी ए टीचर हमें क्लास में कैसे बात करनी है, उच्च शिक्षा के साथ क्या क्या हमारे साथ प्रावधान है, मल्टीपल एंट्री के बारे में, सभी जो हमारी एजुकेशन पॉलिसी है ये पॉलिसी के सभी पहलू के बारे में आपने बहुत ही डिटेल में अच्छी तरह से बताया है. थैंक यू फॉर डिटेल इंफॉर्मेशन एंड एनालिसिस ऑफ अवर एजुकेशन पॉलिसी. थैंक यू अगेन सर. नाउ आई रिक्वेस्ट डॉक्टर गिरिराज चौहान सर आपके वक्तव्य के लिए हम आपको आमंत्रित करते हैं. गिरिराज चौहान सर. ऑनरेबल वाइस चांसलर ऑफ गुजरात यूनिवर्सिटी डॉक्टर हिमांशु पंड्या, प्रो वाइस चांसलर डॉक्टर जगदीश बावसार, अवर स्पीकर माय प्रीवियस स्पीकर प्रोफेसर सुनील गोयल साहब, डॉक्टर राजा सिंह क्लर्क डायरेक्टर स्कूल ऑफ सोशल साइंसेज गुजरात यूनिवर्सिटी, डॉक्टर जे सी पटेल हेड डिपार्टमेंट ऑफ सोशियोलॉजी एंड वेबिनार डायरेक्टर, डॉक्टर चंद्रिका रावल प्रोफेसर डिपार्टमेंट ऑफ सोशियोलॉजी, डॉक्टर राजेंद्र जानी एंड डॉक्टर संगीता पटेल एंड पार्टिसिपेंट्स ऑफ दिस नेशनल वेबिनार. इट इज अ ग्रेट प्रिविलेज टू बी हियर ऑफ दिस हिस्टोरिक गुजरात यूनिवर्सिटी एंड आई थैंक द ऑर्गेनाइजर्स फॉर हैविंग मी हियर इन दिस नेशनल वेबिनार. Well, as far as the this talk is concerned, Professor Sunil Goyal has elaborately discussed various dimensions of this new education policy. So there is a little left to speak, which he has extensively spoken about the various dimensions of this policy. But I am a person who and public institutions. So I probably put my talk into that perspective. Sir, hello sir, sorry to interrupt you. Hello. Yes. Sir, आपकी आवाज में थोड़ा breaking हो रहा है, voice breaking. Breaking. Voice थोड़ा. Okay. Voice yeah. breaking हो रहा है sir. It is not clear. अब ठीक है. जी sir, अब ठीक है sir. अब ठीक है. ओके आप मुझे भेजिएगा जब भी आपको लगे. मेजर
So, बातचीत है. अब since I've been told that the audience is big, so मेरी जो बातचीत है वो basically तीन भागों में विभाजित रहेगी. पहली पहला भाग होगा इस डॉक्यूमेंट के या एजुकेशन पॉलिसी के हिस्टोरिकल पर्सपेक्टिव पर होगा, विच इज स्मॉलर पार्ट ऑफ इट. सेकेंड पार्ट जो मेजर पार्ट होगा जो नई शिक्षा नीति के आधारभूत सिद्धांत हैं और प्रमुख बातें हैं उसके ऊपर रहेगा. और तीसरा जो कुछ कंसर्न्स हैं जिसके ऊपर लगातार बातचीत हो रही है जब से ये जुलाई से ये नई शिक्षा नीति हमारे बीच आई है, उस पर बहुत सारे लोगों ने बहुत सारी बातचीत कही है. तो मेरी ये बातचीत तीनों बातों पर होगी. देखिए, ये बहुत मुद्दा बहुत जरूरी है कि शिक्षा का जो भारत में विकास हुआ दो दो भागों में हुआ है. और पहला भाग जो था वो स्वतंत्रता से पहले था, औपचारिक शिक्षा का, और दूसरा भाग था वह स्वतंत्रता के पश्चात का था. स्वतंत्रता से पहले भारत में जो शिक्षा नीति बनी वह शिक्षा नीति या शिक्षा की जो विकास हुआ वह प्रारंभ हुआ मेघालय के उस फेमस मिनट से, और उसके बाद वो गुट डिस्पैच होता हुआ विभिन्न आयोगों समितियों से होता हुआ स्वतंत्रता तक पहुंचा. हमने एक फॉर्मल एजुकेशन जो ब्रिटिश कोलाइज्ड सिस्टम था हमने डेवलप कर लिया था. और स्वतंत्रता के बाद यह महसूस किया जाने लगा कि हमें अब एक भारतीय परिप्रेक्ष्य में शिक्षा नीतियों की जरूरत है. हालांकि उस पर काफी विचार विमर्श हुआ और 1966 में एक कोठारी कमीशन की डीएस कोठारी की अध्यक्षता पे डेट हुआ था. डीएस कोठारी कमीशन शिक्षा नीति की जरूरत है और इस वर्ष में 1968 में भारत की पहली शिक्षा नीति आई थी. और उसके बाद जो भारत की दूसरी शिक्षा नीति आई वह 1986 में आई, 1986 में आई थी. इसका एक प्लान ऑफ एक्शन 1992 में आया था. और जैसा कि कहा गया 34 वर्षों बाद भारत में भारत की शिक्षा नीति आजादी के बाद आई है जिसे हमने थर्ड कहा गया है. शिक्षा नीति को बनाने का जो प्रस्ताव या मसौदा था वह लगभग चार पांच वर्षों से चल रहा था. आपको विदित होगा कि यह शिक्षा नीति या इस शिक्षा नीति पर काम सबसे पहले टीएसआर सुब्रमण्यम जो भारत सरकार के कैबिनेट सचिव है उन्होंने किया. उन्होंने एक व्यापक रिकमेंडेशन दी थी, हालांकि वो किन्हीं कारणों से लागू नहीं हो पाया. उसके बाद एक नई शिक्षा नीति का मसौदा तैयार करने के लिए प्रसिद्ध के कस्तूरी रंगन को यह जिम्मा सौंपा गया और उन्होंने व्यापक कंसल्टेशन के बाद ये एक शिक्षा नीति बनाई जिसे जुलाई 2020 में भारतीय कैबिनेट ने मंजूरी दी और पूरे देश के सामने एक शिक्षा नीति है. नई शिक्षा नीति में कुछ शिक्षा तत्व यह बहुत जरूरी है कि मैं पब्लिक छात्र हूँ और पॉलिसी डॉक्यूमेंट से क्या आशय पॉलिसी डॉक्यूमेंट से हमारा ये है द प्रोविजन दीज आर गाइडलाइंस एंड दीज गाइडलाइंस विल बी डेफिनेटेड बाय द स्टेट्स और नॉट दैट इज अनदर क्वेश्चन बिकॉज इट हैज बीन मेड बाय द सेंट्रल गवर्नमेंट एंड प्लीज रिमेंबर दैट एजुकेशन इज ए सब्जेक्ट मैटर ऑफ कॉन्करेंट लिस्ट. Concurrent list is a area where both the central and the state may be lost. So, in that sense, it could be very. सर आपकी आवाज नहीं सुनाई देती. मैम आवाज नहीं सुनाई देती. सर शायद आपके यहाँ नेटवर्क प्रॉब्लम लग रहा है, तो आप ऐसा कीजिए अपना वीडियो बंद कर दीजिए तो शायद ऑडियो क्लियर आएगा. हाँ मे बी सुनाई नहीं देता. हेलो
हेलो सुनील जी, आर यू हियर? हेलो, यस मैम, आई एम हियर, आई एम अवेलेबल, आई एम ऑन दिस प्लेटफॉर्म ऑन गिरिराज सर के बारे में. गिरिराज सर, गिरिराज सर, उनका कुछ नेटवर्क का प्रॉब्लम चल रहा है ना सर. आप भी सर सुन रहे हैं, बहुत अच्छी बात है. मैडम उनका कुछ नेटवर्क का प्रॉब्लम लग रहा है मुझे. हाँ, मेरे ख्याल से नेटवर्क का प्रॉब्लम. एक्चुअली उनको क्विट करके जो है वापस से जो है गूगल मीट ज्वाइन करना चाहिए. हाँ, और विथ वीडियो एंड ऑडियो ऑन, ऑडियो उसमें जो है, हाँ उसमें विथ वीडियो एंड ऑडियो ऑन करके ज्वाइन करेंगे तो आ जाएगा बराबर. एग्जिट करना चाहिए उनको, पूरा एग्जिट करें और फिर से वो लिंक टाइप करके जुड़े. हाँ जी सर, उनको कॉन्टेक्ट करके बताते हैं. जी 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 सर, मैम थोड़ा ब्रेक हो रहा है, वॉइस ब्रेक. अब आ रही है सर, अब कंटिन्यू कीजिए. तो हाँ जी, आ रही है सर आपकी आवाज. ओके मैम, तो देखिए कि ये जहाँ मैं बात कर रहा था, एक पॉलिसी डॉक्यूमेंट, एक महत्वपूर्ण एस्पेक्ट शिक्षा और भी बताया, ये इस शिक्षा नीति भी का काफी संदर्भ है. और वह संदर्भ यह है कि सब्जेक्ट्स का
काम किया जाए। अगली जो आज का जो आधारभूत सिद्धांत है वो है कि अवधारणात्मक समझ पर जोर, न कि रटने पर जोर, यानी कंसेप्चुअल लर्निंग अंडरस्टैंडिंग रोड मेमोराइजेशन पर शिक्षा नीति नहीं देता। अगला का सिद्धांत है वो है बहुभाषिकता पर जोर, मल्टी लैंग्वेज जो बहुभाषिकता है मल्टी लैंग्वेज। इसके नौवां जो सिद्धांत है वो है जीवन कौशल, आपसी संवाद, सहयोग और समूह कार्य पर जोर, जो लाइफ स्किल बात इन सभी पर है। नेक्स्ट पॉइंट है वो है सीखने के सतत मूल्यांकन पर जोर, कंटिन्यू लर्निंग पर यह शिक्षा नीति जोर देती है। और नेक्स्ट अगला जो है वह सिद्धांत है सभी पाठ्यक्रम पेडागोजी और नीति में स्थानीय संदर्भ स्थानीय परिवेश के लिए एक सम्मान करने की शिक्षा नीति करते। और ये इस आधारभूत सिद्धांत एक बात जो है सेंटर और स्टेट्स को मिलकर इस शिक्षा नीति पर काम करना है, अब काफी जोर दिया गया है। वो है सिद्धांत सभी शैक्षिक निर्णयों की पूर्ण क्षमता और समान की बात है। नेक्स्ट अगला जो आधारभूत सिद्धांत है वो है स्कूली शिक्षा सभी स्तरों की शिक्षा के पाठ्यक्रम में तालमेल हो, यानी फ्रॉम दी थ्री इयर्स टू योर हायर एजुकेशन एक देयर इज नीड टू हैव एन हार्मोनाइजेशन इन टर्म्स ऑफ मेरा एंड द सिलेबस। नेक्स्ट पॉइंट इज शिक्षकों और संकाय को सीखने की प्रक्रिया का केंद्र बनाना, जिसमें उनकी और तैयारी की उत्कृष्ट व्यवस्था, निरंतर व्यवसायिक विकास और सकारात्मक कार्य वातावरण और सेवा की स्थिति पैदा हो। यह एक बहुत जरूरी है कि टीचर्स की ऑफ ऑल द एक्टिविटीज इन ए सेंस दैट ही शुड स्ट्रेंथेंड एनफ टू बी ए बेटर। जो का लक्ष्य सिद्धांत है शैक्षिक प्रणाली की अखंडता, पारदर्शिता और संसाधन कुशलता के लिए हल्का लेकिन प्रभावी, एंड वर्ड एजुकेशन पॉलिसी इज लाइट बट टाइट रेगुलेटरी सिस्टम या लाइट बट टाइट नियामक ढांचा, इसमें जो कि लीक सटकर नवाचारों और विचारों को प्रोत्साहित हो और जिससे कि स्वायत्तता, सुशासन और सशक्तिकरण पर दिया जा सके। अगला जो आधारभूत सिद्धांत है गुणवत्तापूर्ण शिक्षा और विकास के लिए उत्कृष्ट स्तर का शोध, इसकी बात अभी कही गई और आगे हम बात करेंगे कि किस तरीके से नेशनल रिसर्च फाउंडेशन की बात यह शिक्षा नीति करती है। नेक्स्ट पॉइंट है शैक्षिक विशेषज्ञ द्वारा निरंतर अनुसंधान और नियमित मूल्यांकन के आधार पर प्रगति की सतत समीक्षा। अगला जो आधारभूत सिद्धांत है जिसकी बात प्रोफेसर गोयल ने भी की कि भारतीय जड़ों और गौरव से बंधे रहना, जिसके अंतर्गत जहां पर भी संभव हो वहां भारतीय ज्ञान और प्रणालियों को शामिल करना। देखिए इसमें जो शिक्षा नीति कहती है कि जहां पर संभव हो वहां मॉडर्न नॉलेज या वेस्टर्न नॉलेज के साथ साथ यू हैव टू इंटीग्रेट द ट्रेडिशनल इंडियन नॉलेज एज एंड व्हेन रिक्वायर्ड और वेर एवर यू कैन मेक नेसेसरी मॉडिफिकेशंस। नेक्स्ट जो बात ये शिक्षा नीति करती है कि इस विचार को लोगों के मन में डालना कि शिक्षा एक सार्वजनिक सेवा है, एजुकेशन इज ए पब्लिक सर्विस। व्हाट डज दैट मीन? इट मींस दैट यू शुड नॉट यूज एजुकेशन फॉर प्रॉफिट मेकिंग, ये एक पब्लिक सर्विस है, ये एक सेवा है। तथा साथ ही ये बात ये भी करता है कि गुणवत्तापूर्ण शिक्षा तक पहुंच प्रत्येक बच्चे का मौलिक अधिकार है। एवरी चाइल्ड ऑफ इंडिया हैज द राइट फॉर क्वालिटी एजुकेशन और एक्सेस टू क्वालिटी एजुकेशन। दिस इज व्हाट दिस एजुकेशन पॉलिसी टॉक्स अबाउट। अगला जो इसका आधारभूत सिद्धांत है वह है एक मजबूत जीवंत सार्वजनिक शिक्षा प्रणाली में पर्याप्त निवेश। इसकी बात अभी कही गई थी कि 6% निवेश की जरूरत है, मुझे लगता है कि उससे भी ज्यादा की जरूरत है, क्योंकि 1968 से हम इस बात की चर्चा कर रहे हैं कि GDP का जो 6% है भारत का जो सकल घरेलू उत्पाद है उसका 6% जो है शिक्षा पर खर्च किया जाए।
अभी यह बहुत कम है और 4.43% के लगभग है। और साथ ही एक दूसरी बात है कि गवर्नमेंट इन्वेस्टमेंट के साथ साथ पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप जो उसे भी हम इस शिक्षा नीति में उचित स्थान दें, यानी पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप को भी शिक्षा नीति उसके लिए लागू करें ताकि वो पब्लिक प्राइवेट इन्वेस्टमेंट से भी यह शिक्षा नीति या हमारी शिक्षा के जो क्षेत्र है वह लाभान्वित हो सके। तो ये लगभग 21 आधारभूत सिद्धांत हैं जो कि एक नई इस शिक्षा नीति की प्रस्तावना पॉइंट नजर आते हैं। तो ये तो रही बात कि हमें किन उद्देश्यों लेकर आगे शिक्षा को कार्य करना है, सारे स्टेक होल्डर्स को कार्य करना है। दिस इज दीज आर दी पॉइंट्स विच टॉक्स अबाउट दीज फाउंडेशनल एस्पेक्ट्स ऑफ आवर फ्यूचर एजुकेशन। नाउ व्हाट आर द मेन प्रोविजंस, वैसे आपने बहुत डिटेल से बात की है, आई विल कीप इट शॉर्ट। नई शिक्षा नीति 2020 की मुख्य बातें क्या है? देखिए, नई शिक्षा नीति बेसिकली जो पॉलिसी डॉक्यूमेंट है वो चार भागों में विभक्त है। पहला स्कूली एजुकेशन से संबंधित है, दूसरा जो डॉक्यूमेंट है वह हायर एजुकेशन से संबंधित है, तीसरा जो डॉक्यूमेंट है वो अदर फोकस एरियाज पे है कि दूसरे कौन से एरियाज है उन पर हमें फोकस करना है, और चौथा है मेकिंग इट हैपन, ये कैसे होगी, ये जितने भी गोल्स हैं इस शिक्षा नीति के वो रियलाइज कैसे होंगे। तो यह इन चार भागों में ये डॉक्यूमेंट विभाजित है। जहां तक स्कूल एजुकेशन की बात है, जो पहला महत्वपूर्ण बात है जिसकी चर्चा सब जगह है कि नई शिक्षा नीति में 5वीं क्लास तक मातृभाषा स्थानीय या क्षेत्रीय भाषा में पढ़ाई रखने जो माध्यम है उसको रखने की बात की गई है, और इसे क्लास 8 या उससे आगे भी बढ़ाया जा सकता है, और विदेशी भाषाओं की पढ़ाई सेकेंडरी लेवल से होगी। हालांकि नई शिक्षा नीति ये भी कहती है साथ कि किसी भी भाषा को थोपा नहीं जाएगा, क्योंकि अक्सर देखने में आया है कि दक्षिण के राज्यों का काफी विरोध है इस बात पे। तो यह शिक्षा नीति इस बात को स्पष्ट करती है कि किसी भी तरीके से किसी भाषा को थोपा नहीं जाएगा। दूसरी जो बात, जो महत्वपूर्ण बात स्कूली शिक्षा से संबंधित है कि साल 2030 तक स्कूली शिक्षा में 100% सकल नामांकन अनुपात ग्रॉस एनरोलमेंट रेशियो के साथ माध्यमिक स्तर पर एजुकेशन फॉर ऑल का लक्ष्य रखा गया है। देखिए, यह तो अगर हम तीनों शिक्षा नीतियों को एनालाइज करें, भारत की 68, 86 और 2020 की शिक्षा नीतियों को, तो यह एक बहुत महत्वपूर्ण बात है कि 68 की जो शिक्षा नीति थी वो कहती थी लेट्स स्टार्ट, लेट्स हैव अ बिगिनिंग। द सेकंड पार्ट इज द सेकंड 86 का जो बात था वो एक्सपांशन की बात कर रहा था, और तीसरी बात है वो यूनिवर्सलाइजेशन, जो तीसरी शिक्षा नीति है वो यूनिवर्सलाइजेशन की बात करती है, यानी कि सार्वभौमिकरण, और 2030 तक यह सभी को कुछ अभी सभी बात जीते चाहता। और एक जो बात इस डॉक्यूमेंट में यह है कि स्कूल से दूर रह रहे लगभग को दोबारा मुख्य धारा में लाया जाए। सो दैट मीन्स दैट द पॉलिसी डॉक्यूमेंट्स एंड वेरियस सर्विस सेज दैट 2 crore चिल्ड्रन हु आर इन द एज ग्रुप ऑफ 3 और उन बच्चों को पुनः मुख्य धारा में लाया जाएगा और स्कूलों के बुनियादी विकास और शिक्षा केंद्र की स्थापना की जाएगी। यह उस बारे में बात करती है। तीसरी बात जो स्कूली शिक्षा की है और वो है स्कूल पाठ्यक्रम, जो स्कूल पाठ्यक्रम है उसमें कैपिटल डेफिसिट को करने की बात करती है, और उसकी जगह एक सर अभी सुनाई नहीं देता है। गिरिराज सिंह अभी सुनाई नहीं देता है आपका, अभी सुनाई नहीं देता है, बीच में अच्छी तरह से सुनाया, अभी अभी सुनाई नहीं देता।
हेलो हेलो हाँ सर, अब आ रही है आपकी आवाज ठीक से। हाँ जी, अभी ये नेटवर्क का इश्यू है। ये नेटवर्क का इश्यू है शायद। मैं बात कर रहा था स्कूली पाठ्यक्रम की, और एंड दिस डिजिटल डिवाइड। मैम जी, मैम तो मैं ये बात कर रहा था कि जो जो स्कूली पाठ्यक्रम है उसमें व्यापक बदलाव किया जाएगा, यानी कि 5 वर्ष जो है उसको फाउंडेशनल कहा जाएगा, और 3 से 5वीं क्लास तक वो प्रिपरेटरी क्लास होगी, 6ठी से 8वीं क्लास को मिडिल क्लास कहा जाएगा, और 9वीं से 12वीं को सेकेंडरी, यानी 10+2 की जगह ये 4 प्रकार में 4 स्तरों पर इस पूरी स्कूली शिक्षा को बांटा जाएगा। और इसके लिए सभी छात्र केवल 3री, 5वीं और 8वीं कक्षा में परीक्षा देंगे, और 10वीं और 12वीं बोर्ड की परीक्षा पहले की तरह जारी रहेगी, यानी 3री, 5वीं और 8वीं में परीक्षा होंगी। लक्ष्यों के समग्र विकास करने के लिए उस लक्ष्य को ध्यान में रखते हुए एक नया स्वरूप प्रदान किया जाएगा, और एक नया राष्ट्रीय आकलन केंद्र, नेशनल असेसमेंट सेंटर, जिसे परख कहा जाएगा, परख अंग्रेजी का शब्द है, और उसका हिंदी में अर्थ होगा समग्र विकास के लिए कार्य प्रदर्शन, आकलन, समीक्षा और ज्ञान का विश्लेषण। यह एक मानक निर्धारक निकाय के रूप में स्थापित किया जाएगा, यानी बच्चों की जो असेसमेंट है उसको असेस करने के लिए, बच्चों के असेसमेंट के लिए परख नाम का एक नया आकलन केंद्र विकसित किया जाएगा, एक निकाय बनाया जाएगा, एक बॉडी बनाई जाएगी। नेक्स्ट बात स्कूली शिक्षा से संबंधित है, वह है पढ़ने लिखने जोड़ घटाव, संख्यात्मक ज्ञान की बुनियादी योग्यता पर जोर दिया जाएगा, बुनियादी साक्षरता और संख्यात्मक ज्ञान की प्राप्ति को सही ढंग से सीखने के लिए अत्यंत जरूरी एवं पहली आवश्यकता मानते हुए 2020 में मानव संसाधन विकास मंत्रालय द्वारा बुनियादी साक्षरता संख्यात्मक ज्ञान पर एक राष्ट्रीय मिशन की स्थापना किए जाने पर विशेष जोर दिया है। तो जो बात मैंने पहले भी कही कि इसका जो एक निर्धारक लक्ष्य है, एक सिद्धांत है, वह बुनियादी और उस पर इस पर जोर दिया गया था कि उनकी कई रिपोर्ट्स जो असर है वो कहती है कि आपके बच्चे को तीसरे की तो उस चीज को कहा गया है कि लगातार बुनियादी स्तर पर संख्यात्मक ज्ञान पर जोर दिया जाएगा। NCERT एक महत्वपूर्ण निकाय के रूप में उभरने वाला है, को ये कहा गया है कि 8 वर्ष तक की आयु के बच्चों के लिए प्रारंभिक बचपन देखभाल और शिक्षा NCPFECCE के लिए एक राष्ट्रीय पाठ्यक्रम और शैक्षणिक ढांचा विकसित करना होगा। ये NCERT को जिम्मेदारी दी गई है कि 8 वर्ष तक की आयु बच्चों के लिए एक पूरा ढांचा को तैयार करेगी। स्कूलों में शैक्षणिक धारा और पाठ्यक्रम गतिविधियों और व्यावसायिक शिक्षा के बीच खास अंतर नहीं किया जाएगा, यानी करिकुलर और एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटी के बीच कोई अंतर नहीं किया जाएगा या अंतर को समाप्त करने की कोशिश की जाएगी। और जो उनके बीच में जो एक अंतर है कि खत्म करने शिक्षा नीति में है। अगला जो स्कूली शिक्षा से संबंधित बिंदु है, वह है सामाजिक आर्थिक नजरिए से वंचित समूहों की शिक्षा पर विशेष जोर दिया जाएगा। जो सोशली और इकोनॉमिकली डिसएडवांटेज ग्रुप्स हैं, SEDGs हैं, उनके शिक्षा पर विशेष जोर दिया जाएगा। आगे चूंकि उस स्कूली शिक्षा में पहला स्टेक होल्डर छात्र है, दूसरा स्टेक होल्डर शिक्षक है, तो यह कहा गया है उसके लिए कि शिक्षकों के लिए राष्ट्रीय अध्यापक वर्ष 2020 तक विकसित किया जाएगा, जिसके लिए NCERT, SCERT यानी स्टेट काउंसिल ऑफ एजुकेशन रिसर्च एंड ट्रेनिंग शिक्षकों और सभी स्तरों एवं क्षेत्रों के विशेषज्ञ संगठनों के साथ परामर्श किया जाएगा। तो राष्ट्रीय प्रोफेशनल मानक NCERT प्लस सारे स्टेट के SCERTs मिलकर बनाएंगे। और एक इंपॉर्टेंट बात जो है शिक्षा नीति की, कि मानव संसाधन विकास मंत्रालय का नाम अब बदलकर शिक्षा मंत्रालय कर दिया गया है। इसका भी अपना एक इतिहास है, देश की आजादी से लगाकर 86 तक मानव संसाधन विकास मंत्रालय को शिक्षा मंत्रालय कहा गया। 1986 की शिक्षा नीति में मानव संसाधन विकास मंत्रालय इसका नाम कर दिया गया शिक्षा मंत्रालय से बदलकर, और अब नई शिक्षा नीति में इसे पुनः मानव संसाधन विकास मंत्रालय से बदलकर शिक्षा मंत्रालय रख दिया गया है।
जैसा कि मैंने पहले बताया, जीडीपी का 6% शिक्षा में लगाने का लक्ष्य है, यानी जीडीपी का 6% एजुकेशन में हम खर्च करेंगे, जो अभी 4.4% है। नई शिक्षा नीति का लक्ष्य 2030 तक 3 से 18 आयु वर्ग के प्रत्येक बच्चे को गुणवत्तापूर्ण शिक्षा प्रदान करना है। और इसके बाद यह शिक्षा नीति वोकेशनलाइजेशन की, एजुकेशन की वोकेशनलाइजेशन की बात करती है, एक स्किल फ्रेमवर्क की बात करती है। हमारे पास नेशनल स्किल क्वालिफिकेशन फ्रेमवर्क ऑलरेडी वी इट इज इन एग्जिस्टेंस, ये उसी को आगे बढ़ावा देने की बात करती है और कहती है कि 6ठी क्लास से वोकेशनल कोर्स शुरू किए जाएंगे, इसलिए छात्रों को 6ठी क्लास से ही इंटर्नशिप करवाई जाएगी और इसके अलावा आर्ट्स को पाठ्यक्रम में लागू किया जाएगा। तो वोकेशनल शिक्षा को शुरुआत करके योजना है, एक इसके कंट्री बन गए और जहां पर क्या हो मानव संसाधन की आवश्यकता हो वहां हम उसे उपलब्ध करा सकें। तो यह शिक्षा नीति इस पर जोर देती है। तो ये तो बात रही कि बुनियादी तौर पर नई शिक्षा नीति स्कूली एजुकेशन के लिए क्या कहती है। अब दूसरा पार्ट है इस एजुकेशन पॉलिसी डॉक्यूमेंट का, वो बात करता है हायर एजुकेशन की, उच्च शिक्षा की, जिसके सहभागी हम सभी हैं। उसका पहला बिंदु है वह है शिक्षा के लिए एक सिंगल रेगुलेटर रहेगा, दैट वुड बी वन रेगुलेटर फॉर हायर एजुकेशन। और इसमें लोक मेडिकल शिक्षा को छोड़कर समस्त के लिए एकल बन जाए आयोग के ऑफ इंडिया। तो एक चार होंगे, हेलो सर, हेलो, आपका वॉइस नहीं आ रहा है। कोई बात नहीं सर, आपने जो भी प्रेजेंट किया वो बहुत ही अच्छी तरह से किया, और अभी अभी जो नेट का प्रॉब्लम है इस लिए हम आगे बात नहीं कर सकेंगे, मगर थैंक यू सो मच फॉर योर प्रेजेंटेशन ऑल्सो, एंड इफ यू हैव एनी क्वेश्चन प्लीज ask our speaker, then Sangeeta Ben will give us vote of thanks, then our program will be over, and आपके जो feedback form है वो हम आपके email पे भेजेंगे। After filling form within a week you will get the certificate. Thank you. तो आपको कुछ question है तो आप पहले पूछ सकते हैं, अदरवाइज बाद में संगीता जी जो हमारी यंगेस्ट टीचर है वो वोट ऑफ थैंक्स के लिए रेडी होगी। किसी को कोई क्वेश्चन है तो आप पूछ सकते हैं। मैडम आई थिंक इतना एलोबरेटिव हुआ है दोनों सेशन और पूरे जो एनईपी के चार स्तंभ है वो बहुत ही दोनों सेशन में बहुत अच्छी तरह से किया में, तो शायद ही कोई क्वेश्चन रहा होगा। तो आप वोट ऑफ थैंक्स के लिए रेडी हो जाओ। जी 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 सर, यादेनि सर्वभूतेषु विद्यारूपेण संस्थिता, नमस्तस्य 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 नमो नमो। आप सभी को दुर्गाष्टमी की बहुत बहुत शुभकामनाएं। आई डॉक्टर संगीता पटेल, डिपार्टमेंट ऑफ सोशियोलॉजी फ्रॉम गुजरात यूनिवर्सिटी। टुडेज वेबिनार इज वेरी informative as well as knowledge enriching. First of all, I would like to thank our eminent speaker, Captain Dr. Sunil Goyal ji or Dr. Giriraj ji. Dono speaker ne puri NEP jo hamari launch hui hai 2019 se, to uske bare mein bahut hi detail mein जो उसके स्तंभ है दृष्टांत के द्वारा उन्होंने समझाए हैं। हमारे साथ स्टूडेंट भी जुड़े हुए हैं तो स्टूडेंट के लिए भी ये काफी इंफॉर्मेटिव रहा, और उनको ये जो पूरी सर ने फ्लेक्सिबिलिटी वाली बात बताई कि क्या क्या लचीलापन है और हमारे लिए कौन सी अपॉर्चुनिटी है एज अ स्टूडेंट
आपने सर 350 करोड़ जॉब आ रही है, तो एक स्टूडेंट को एक नया जोश मिल रहा है कि न्यू एजुकेशन पॉलिसी में हमारे लिए भी कुछ है, तो ये बहुत ही स्टूडेंट और अध्यापकों के लिए भी आपने बहुत सारा जो हायर एजुकेशन का जो फेज है उसके बारे में बहुत ही डिटेल में दोनों स्पीकर्स ने बात की। तो डिपार्टमेंट ऑफ सोशियोलॉजी की ओर से मैं आप दोनों स्पीकर्स का बहुत बहुत धन्यवाद करती हूँ सर जी। हमारी हिस्टोरिकल यूनिवर्सिटी के ऑनरेबल वाइस चांसलर, डायनेमिक वाइस चांसलर डॉक्टर हिमांशु पांड्या जी, हमारे प्रो वाइस चांसलर डॉक्टर जगदीश दौसर सर जी, हमारे रजिस्ट्रार डॉक्टर टी एम पटेल और हमारा पूरा जो यूनिवर्सिटी का सत्ता मंडल है जो ऐसे वेबिनार के लिए सतत हमें प्रोत्साहन देते हैं, सहयोग भी देते हैं, तो उनका तहे दिल से मैं यहाँ शुक्रिया अदा करना चाहूंगी। बहुत जिनसे ये वेबिनार संभव और सफल हुआ है, ऐसे भारत के विभिन्न राज्यों से हमारे साथ जुड़े हुए प्रतिभा अध्यापक भी है और विद्यार्थी भी है, तो जो जुड़े रहे ये 3 घंटे हमारे साथ सतत डिजिटल प्लेटफॉर्म पे, तो सभी जो प्रतिभागी है उनका मैं यहाँ तहे दिल से शुक्रिया अदा करना चाहूंगी। हमारे वेबिनार डायरेक्टर, हमारी जो पूरी सोशियोलॉजी डिपार्टमेंट की टीम है, हम एज ए टीम ही काम करते हैं, हमारे वेबिनार डायरेक्टर डॉक्टर जेसी पटेल सर, हमारी कोऑर्डिनेटर मैम डॉक्टर चंद्रिका मैडम, हमारे साथी अध्यापक मित्र डॉक्टर राजेंद्र जानी सर, उनका भी पूरा सहयोग इस सेमिनार में रहा है। तो एज ए टीम जो ये हमारा पूरा वेबिनार है उसके सक्सेसफुल के लिए भी मैं धन्यवाद करना चाहूंगी। और 3 घंटे ये पूरा टेक्निकल जो हमारा जबने सभी व्यवस्थाएं जो की है, तो टेक्निकल जो हमारी टीम है, हमारा पूरा रोल वाला कंप्यूटर डिपार्टमेंट संभालता है, तो वहाँ के प्रोफेसर डॉक्टर कमलजीत सर, धर्मेश जी, डॉक्टर विष्णु जी, विष्णु भाई जो जेसी पटेल सर के सन है, उन्होंने भी काफी बहुत टेक्निकल सपोर्ट हमें दिया है, तो यहाँ मैं उनका भी बहुत ही शुक्रिया अदा करना चाहूंगी। और ऐसे ही हमारे आयोजन में आप फिर से भी जुड़ेंगे ऐसी आशा के साथ मैं आप सभी का फिर से धन्यवाद करती हूँ। थैंक यू सो मच। थैंक यू संगीता जी, और हैप्पी दशहरा, हैप्पी नवरात्रि एंड हैप्पी दिवाली टू ऑल ऑफ यू। थैंक यू सो मच। थैंक यू वेरी मच। थैंक यू सर, सो काइंड ऑफ यू ऑल। थैंक यू सर। या बाय बाय बाय।